اقرأ وخيّا ورتّل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان كالحجارة قسما فإذا وعن القرآن حين لانا كم من فؤاد كالحجارة. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، خواتین و حضرات، میں فیض الرحمن ندوی اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے آپ تمام آئے ہوئے مہمانوں کا اور اسی طرح سے پیش ٹی وی پر اس پروگرام کو دیکھنے والے کروڑوں ناظرین کا دل کی گہرائی سے استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام کی ابتدا ہم قرآن پاک کی تلاوت سے کریں گے. اس کے لیے میں دعوت سخن دوں گا عراق سے آئے ہوئے ہمارے قاری صباح خلف علی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن پاک کی تلاوت سے اس پروگرام کی شروعات کریں. قاری صباح خلف علی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم
جزاک اللہ قاری صبا خلف علی صاحب، یہ عراق سے آئے ہوئے ہمارے مہمان تھے جو سورہ رحمان سورہ نمبر 55 آیت نمبر 1 سے 23 تک کی انہوں نے تلاوت کی. آئیے ہم تلاوت کردہ آیتوں کا ترجمہ سنتے ہیں. اللہ کی پناہ میں آتا ہوں میں شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان بہت رحم کرنے والا ہے. رحمان نے قرآن سکھایا، اسی نے انسان کو پیدا کیا اور اسے بولنا سکھایا. آفتاب اور ماہتاب
مقررہ حساب سے ہیں، اور ستارے اور درخت دونوں سجدہ کرتے ہیں۔ اسی نے آسمان کو بلند کیا اور اسی نے ترازو رکھی، تاکہ تم تولنے میں تجاوز نہ کرو، انصاف کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو اور تول میں کم نہ دو۔ اور اسی نے مخلوق کے لیے زمین بچھا دی جس میں میوے ہیں اور خوشے والی کھجور کے درخت ہیں اور بھس والا اناج ہے اور خوشبودار پھول ہیں۔ پس اے انسانوں اور جنوں، تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اس نے انسان کو ایسی آواز دینے والی مٹی سے پیدا کیا جو ٹھیکری کی طرح تھی، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا۔ پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وہ رب ہے دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا۔ تو اے جنوں اور انسانوں، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اس نے دریا جاری کر دیے جو ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں، ان دونوں میں ایک آڑ ہے کہ اس سے بڑھ نہیں سکتے۔ پس اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں سے موتی اور مونگے برآمد ہوتے ہیں، پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ خواتین و حضرات، اور اس پروگرام میں شریک ہونے والے ہمارے تمام مسلمان بھائی اور بہنیں، اسی طریقے سے اس پروگرام میں شریک ہونے والے تمام ہمارے غیر مسلم اور نان مسلم بھائی اور بہنیں، اور اس پروگرام کو پیش ٹی وی کے اوپر دیکھنے والے کروڑوں ناظرین، آپ تھوڑی دیر کے لیے سنجیدگی سے سوچئے کہ یہ جو پروقار اور شاندار بزم سجائی گئی ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ برادران وطن کو اور پوری دنیا کی غمزدہ آبادی کو امن کا ایک پیغام دیا جائے، سلامتی اور شانتی کا ایک سبق دیا جائے، اور انہیں بتایا جائے کہ اسلام کے متعلق جو بھی غلط فہمیاں پھیلی ہیں، اسلام کے اوپر جو بھی الزام لگایا جا رہا ہے، وہ سراسر جھوٹ ہے، چاہے وہ دہشت گردی کی شکل میں ہو یا کسی اور نام سے وہ الزام لگایا جا رہا ہو۔ آج یہ لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اے دھرتی پر بسنے والے انسانوں، اگر تم بادشاہ ہو تو اسلام کے سائے تلے آؤ، اگر تم رعایا ہو تو اسلام کے چھاؤں میں پناہ لو، اگر تم حاکم ہو تو اسلام کے درخت کے سائے کے نیچے تمہیں پناہ مل سکتی ہے۔ اسی لیے منظم انداز میں، مرتب طریقے سے اتنی بڑی کانفرنس کو اور اتنے بڑے پروگرام کو ترتیب دیا گیا ہے، تاکہ ہم اپنے کردار سے، اپنی رفتار سے، اپنے گفتار سے، اپنے کریکٹر سے، اپنے عمل سے، اپنے رہن سہن سے، اپنے معاملات سے برادران وطن کو، اپنے بھائیوں کو، چاہے وہ ہمارے دینی بھائی ہوں، چاہے وہ ہمارے انسانی رشتے کے بھائی ہوں، سب کو یہ پیغام دے سکیں کہ صحیح معنی میں اس دھرتی کے اوپر اگر کسی مذہب کے اندر شانتی ہے تو اس کا نام صرف اسلام ہے۔ اس کے بعد، اس تھوڑی سی تمہید کے بعد، اب میں دعوت سخن دے رہا ہوں آج کے مقرر خصوصی کو۔ آج کا مقرر خصوصی کون ہے؟ وہ جو نہ صرف ایک انٹرنیشنل داعی و مبلغ اسلام ہے، بلکہ تقابلی مطالعے میں جو اپنا ثانی نہیں رکھتا، جو پیشے کے اعتبار سے ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہے، لیکن ایک حق گو، جرات مند، بے باک اور نڈر مقرر بھی ہے، جو اسلامی نظریات کی پاسبانی کے علاوہ اسلام کے متعلق پھیلی ہوئی غلط فہمیوں کو قرآن و حدیث اور دوسرے مذاہب کی مقدس کتابوں کی روشنی میں اور سائنسی حوالوں کے ذریعے منطقی دلائل کی روشنی میں حل کرنے میں مہارت رکھتا ہے، جو اپنے تنقیدی تجزیوں اور عوامی تقریروں کے دوران سننے والوں کی طرف سے کیے گئے سوالات کے تشفی بخش جوابات دینے میں پوری دنیا میں مہارت رکھتا ہے، جو آج انسانوں کی نبض دیکھ رہا ہے اور قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کی بیماریوں کا علاج بھی بتا رہا ہے، جو گزشتہ 15 سال سے پوری دنیا کے اندر 1400 سے زیادہ تبلیغ کے عنوان پر
लेक्चर्स दे चुका है, जो मशहूर दाई इस्लाम शेख अहमद दीदात का शागिर्द है, जिन्हें शेख अहमद दीदात ने सन 2000 में मज़हब और तकाबुल अदियान के मैदान में उनकी खिदमात को सराहते हुए कहा था, बेटे जो काम तुमने 4 सालों में किया उसे करने में मुझे 40 साल लगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी मुराद मशहूर मुबल्लिग़ दीन डॉक्टर जाकिर नायक से है, जिनकी तकरीर का उन्वान है तालीम दोनों जहां के लिए। मैं इंतहाई अदब के साथ उनको इस शेर के साथ दावत देना चाहता हूं कि मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। मैं आप सब के साथ आपकी आवाज़ में आवाज़ मिलाते हुए डॉक्टर जाकिर नायक से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ़ लाएं और तालीम दोनों जहां के लिए इस उनवान पर अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। हम इस्तकबाल करते हैं उस अजीम मुबल्लिग का, डॉक्टर जाकिर नायक। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद, औऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, इक्रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी व हलुल उक़दत मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, और पीस टीवी पे लाइव देखने वाले करोड़ों नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जैसे आप जानते हैं कि अक्सर मैं तकरीर अंग्रेज़ी में करता हूँ, चंद मौके पे कोशिश करता हूँ कुछ बात हिंदी या उर्दू में कहूँ, क्योंकि मेरी तालीम अंग्रेज़ी में हुई है, तो ज़ाहिर है कि इस उर्दू तकरीर में मैं गलतियां करूंगा। इसीलिए तकरीर के आगाज़ के पहले मैं आप सब से माजरत चाहता हूं और उम्मीद रखता हूं कि आप मेरे इन गलतियों को नज़रअंदाज करेंगे और मेरी तकरीर के पैगाम पे तवज्जो देंगे। आज की तकरीर का मौजू है तालीम दोनों जहां के लिए। अल्लाह सुबहाना व ताला अपने आखिरी कलाम कुरान मजीद में सबसे पहली हिदायत देते हुए ये नहीं कहते कि आप नमाज़ पढ़ो, आप ज़कात दो, आप रोज़ा रखो, आप हज करो, लेकिन अल्लाह सुबहाना व ताला कुरान मजीद में सबसे पहला पैगाम इंसानों को देते हैं वो है इकरा, पढ़ो। लेकिन अफसोस की बात है कि कई मुसलमान नहीं पढ़ते। अल्लाह सुबहाना व ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, जिन आयतों की तिलावत मैंने की थी मेरी तकरीर की शुरुआत में, सूरह इकरा या सूरह अलक, सूरह नंबर 96 आयत नंबर 1 से 5, जहाँ अल्लाह सुबहाना व ताला फरमाते हैं, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। इकरा, पढ़ो, तिलावत करो, अल्लाह का पैगाम पहुंचाओ अपने रब के नाम के साथ। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़ो अपने रब के नाम के साथ जो खालिक है, जो पैदा करने वाला है। खलकल इंसान मिन अलक, जिसने पैदा किया इंसान को एक जमे हुए खून के लोथड़े के साथ। इकरा रब्बुकल अकरम, पढ़ो तुम्हारा रब करम वाला है, तुम्हारा रब एहसान करने वाला है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिसने तुम्हें
कलम का इस्तेमाल सिखाया। अल्लम इंसाना मालम यालम, इंसान को वो इल्म सिखाया जो वो नहीं जानते थे। सबसे पहली हिदायत अल्लाह सुबहाना व ताला सारे इंसानियत को देते हैं कुरान मजीद में, वो है इकरा, पढ़ो। अफसोस की बात है कि हम मुसलमान तीन ग्रोहों में बटे हुए हैं। जैसा मैंने कहा कि पहला ग्रोह काफी तादाद में है जो पढ़ना नहीं चाहता, दूसरा ग्रोह मुसलमान का है जो पढ़ता तो है लेकिन अल्लाह सुबहाना व ताला की सिर्फ आधी हिदायत पे अमल करता है। वो सिर्फ पढ़ता है लेकिन रब के नाम के साथ नहीं, वो पढ़ता तो है इकरा लेकिन रब के नाम के साथ नहीं, ये अल्लाह सुबहाना व ताला की आधी बात पे अमल करते, पढ़ते तो है लेकिन रब के नाम से नहीं। वो तालीम हासिल करते हैं, वो वेस्टर्न तालीम से इतने मुतासर है कि तालीम तो हासिल करते हैं लेकिन वो तालीम इंसान को रब के नज़दीक नहीं लेके जाती। जो तालीम इंसान को अपने खालिक के करीब नहीं लेके जाती, इस दुनिया में शायद उसका फ़ायदा हो ना हो लेकिन आखिरत में वो बिल्कुल बेकार है। ये इल्म का कोई फ़ायदा नहीं। मुसलमान का तीसरा ग्रोह है जो सिर्फ रब का नाम ले रहे हैं, रब का नाम ले रहे हैं लेकिन अल्लाह की हिदायत पे अमल नहीं करते, अल्लाह के पैगाम पे अमल नहीं करते। हम मुसलमानों में से बहुत कम लोग हैं, अगर आप चौथा ग्रोह कहना चाहते कह सकते हैं, लेकिन बहुत कम तादाद में हैं जो अल्लाह की पूरी हिदायत पे अमल कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते इकरा बिस्मे रब्बिका, पढ़ो अपने रब के नाम के साथ। पढ़ना जरूरी है, तालीम हासिल करना जरूरी है लेकिन वो तालीम दोनों जहां के लिए होना चाहिए, फिर ही आपको इंशाअल्लाह इसका सही फायदा हासिल होगा। हमारे आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही हदीस में इसका जिक्र आता है इब्ने माजा हदीस नंबर 224 में, अल्लाह के रसूल फरमाते तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज है चाहे वो मर्द हो या चाहे वो औरत हो। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज है चाहे वो मर्द हो या चाहे वो औरत हो। अक्सर हम इंसान समझते हैं कि इल्म और तालीम सिर्फ स्कूल में हासिल की जा सकती है, कॉलेज में हासिल की जा सकती है या यूनिवर्सिटी में हासिल की जा सकती है, लेकिन इंसान का सबसे बेहतरीन दर्सगाह, सबसे बेहतरीन मदरसा है उसका अपना घर, और सबसे बेहतरीन मदरसा है उसकी वालदा। वालदा इंसान की सबसे बेहतरीन मदरसा है, सबसे बेहतरीन टीचर है, और वालदेन का फर्ज है कि वो अपने बच्चों को सही तालीम दे। हम आज दुनिया में देखते हैं कि कई किस्म के माशरे हैं, कई किस्म के सोसाइटीज हैं। कुछ सोसाइटी इस्लामिक है, कुछ सोसाइटी दिगर मज़ाहिब के बुनियाद पे है, कुछ लोग रह रहे हैं मगरबी माशरे में, वेस्टर्न सोसाइटी में, कुछ रह रहे हैं ईस्टर्न सोसाइटी में, मशरकी माशरे में। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 3 में कि आज मैंने तुम्हारा दीन मुकम्मल किया है और अपने एहसान इंसानियत पे कामिल किए। अल्लाह ताला फरमाते सूरह मायदा में सूरह 5 आयत नंबर 3 में, क्या इस दिन अल्लाह सुबहाना व ताला ने
हम इंसानों के लिए उनका दीन मुकम्मल किया। दीन मुकम्मल होने के बाद कुछ भी नई चीज़ दीन में जोड़ी नहीं जा सकती, कुछ भी निकाली नहीं जा सकती। बेसिक बुनियादी बातों में से कुछ भी नई चीज़ जोड़ा नहीं जा सकता है, कुछ भी निकाला नहीं जा सकता है। अल्लाह सुबहाना व ताला ने 1400 साल पहले हमारे दीन को मुकम्मल किया। आप कोई भी माशरे में जी रहे हो, चाहे वो मगरबी हो चाहे मशरकी हो, अगर वो माशरे की बातें तहजीब अगर कुरान या हदीस के खिलाफ नहीं है, कुरान या हदीस से टकराती नहीं है, तो कोई हर्ज नहीं है अगर आप उस पर अमल करते हो। लेकिन अगर उस माशरे की कोई भी बात कुरान और हदीस से टकराती है तो हम मुसलमानों के लिए उस पर अमल करना हराम है। हम देखते हैं आज खुसूसन मगरबी माशरे में, मगरबी तालीम के ज़रिए हम साइंस और टेक्नोलॉजी में तो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि इखलाकी बातों में हम नीचे जा रहे हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी में मगरबी ममालिक तरक्की कर रहे हैं, लेकिन इखलाकी बातों में हम हक से दूर जा रहे हैं। हम देखते हैं कि इस माशरे में शराब आम हो रही है, ड्रग्स आम हो रहे हैं, फैयाशी आम हो रही है, बलात्कार आम हो रहे हैं। हम देखते हैं कि इस माशरे में, वेस्टर्न माशरे में लिबास कम पहना जा रहा है, और जितना लिबास कम पहनते हैं उतना माशरा कहते हैं कि आप तरक्की कर रहे हैं। ये अफसोस की बात है, हमारे अखलाक गिरते जा रहे हैं। इस्लाम लफ्ज सलाम से आता है, जिसके मानी है अमन सलामती। इस्लाम लफ्ज आता है सिल्म से, जिसके मानी है अपनी जिंदगी अल्लाह सुबहाना व ताला के एहकाम के मुताबिक बसर करना। इस्लाम के मानी है अमन हासिल करना, अपनी जिंदगी को अल्लाह के एहकामात के मुताबिक बसर करने के बाद। और अगर माशरा इस्लाम के खिलाफ नहीं है, हमें कोई हर्ज नहीं अगर आप उन चीजों पे अमल करते हैं, लेकिन अगर वो कुरान और हदीस के खिलाफ है तो हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चे शराबी बने, हमारे बच्चे ड्रग एडिक्ट बने, हमारे बच्चे जिना करने वाले बने, हमारे बच्चे बलात्कार करने वाले बने। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि हर बच्चा जब पैदा होता है वो दीनुल फित्र में पैदा होता है। दीनुल फित्र मतलब इंसान जब बच्चा पैदा होता है वो अल्लाह सुबहाना व ताला के एहकामात के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करता है। दीनुल फित्र, ये इंसान की फितरत है कि वो अल्लाह का कहना माने। उसके बाद बच्चे के वालदेन, बच्चे के बड़े, बच्चे के टीचर हो सकता है कि उस इंसान को बहकाए और वो आग को पूछने लगे, बुत परस्ती करने लगे और गलत राह पे जा सकते हैं। लेकिन असल में हर इंसान जब पैदा होता है वो दीनुल फित्र में पैदा होता है। हर इंसान जब पैदा होता है वो मुसलमान बन के पैदा होता है। अगर वालदेन उन्हें सही तरबियत देते हैं तो वो इस्लाम पे कायम रहता है, वरना वालदेन के वजह से, बड़ों के वजह से, टीचर के वजह से वो भटक सकता है। इसीलिए जब भी कोई गैर मुस्लिम मुस्लिम बनता है, हम इंग्लिश में कहते कन्वर्ट या उर्दू में कहते नौ मुस्लिम, ये नौ मुस्लिम लफ्ज बिल्कुल गलत है। नौ मुस्लिम या कन्वर्ट बोलना गलत है। सही लफ्ज अंग्रेजी में होगा रिवर्ट, या उर्दू में मैं कहूँगा लौटा हुआ मुस्लिम, क्योंकि हर इंसान पैदा होता है मुस्लिम, फिर वो भाग के गैर मुस्लिम बनता है। जब वो वापस सीधे राह पे आता है सही लफ्ज होना चाहिए लौटा हुआ मुस्लिम। नौ मुस्लिम मतलब नया मुस्लिम, यह गलत लफ्ज है। कन्वर्ट भी अंग्रेजी में गलत है। रिवर्ट मतलब वो पहले सही रास्ते पे था
फिर गलत रास्ते पे चल पड़ा, फिर वापस से ही सही रास्ते पे आया। इंग्लिश में कहेंगे रिवर्ट, और उर्दू में, मेरी उर्दू इतनी अच्छी नहीं, मैं कहूंगा लौटा हुआ मुस्लिम। नौ मुस्लिम, ये लफ्ज गलत है। अल्लाह के रसूल फरमाते, जैसा मैंने कहा था सही हदीस में, इब्ने माजा की हदीस नंबर 224 में, तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान के लिए फर्ज है, चाहे वो मर्द हो या चाहे वो औरत हो, उसके लिए फर्ज है। और वालदेन का फर्ज है कि वो सही तालीम अपने बच्चों को दे, ये हमारी जिम्मेदारी है। मैं अक्सर सवाल करता हूँ, और आज मैं नाज़रीन से करना चाहता हूँ, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जब हम हमारे बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचते हैं, उनके मुस्तकबिल के बारे में सोचने का सही वक्त कभी है? बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचने का सही वक्त कभी है? हम क्या चाहते हैं कि हमारे बच्चे मुस्तकबिल में क्या बने, क्या करे, इल्म हासिल करने के बाद क्या बने, क्या पढ़े, सही वक्त कब है? कब? स्कूल में डालने के वक्त? कभी? कई लोग दिगर जवाब देते, कुछ लोग कहते हैं कि स्कूल से फारिग होने के बाद मैं मेरे बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचूंगा, क्या बड़ा बन के क्या बने, क्या डॉक्टर बने, क्या इंजीनियर बने। कुछ लोग कहते हैं कि दसवीं के एग्जाम के पहले, दो साल पहले मैं उन्हें ट्रेनिंग दूंगा, तो आठवीं से मैं मेरे बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचूंगा। कुछ लोग कहते नहीं, जब बच्चा स्कूल में दाखिल करूंगा मैं, जब बच्चे के स्कूल के दाखिले के पहले मैं उसको एक अच्छी स्कूल में डालूंगा ताकि मैं उसे अच्छी तालीम दे सकूं। एक शख्स ने मुझे कहा कि जब मेरा बच्चा पैदा होगा उस वक्त मैं उसके मुस्तकबिल के बारे में सोचूंगा। और मैं अक्सर ये तकरीर में कहता हूं कि इस्लामिक वक्त सोचने के बारे में, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के सोचने के बारे में सही वक्त है जब आप अपना हम सफर चुनते हैं, जब आप अपना हम साथी चुनते हैं, जब आप अपनी अहलिया चुनते हैं, या आप अपना शोहर चुनते हैं, ये सही वक्त है, या आप कह सकते आखिरी वक्त अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में सोचने का। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपका बेटा एक क्रिकेटर बने, तो आप कोशिश करेंगे कि मैं क्रिकेटर से शादी करूं। आप अगर चाहते हैं कि आपका बच्चा एक गायक बने, सिंगर बने, तो आप एक ऐसा हम सफर चुनेंगे जो गाना जानता है। हम सफर को चुनना बहुत अहम है अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जब आप अपना हम सफर चुनते हैं, अपनी अहलिया या अपना शोहर, तो इंसान चार चीजें देखता है उस हम सफर में। एक है खूबसूरती, दूसरा है दौलत, तीसरा है अच्छा खानदान, और चौथा है नेकी, अच्छे अमाल। और अल्लाह के रसूल फरमाते कि सबसे बेहतरीन इन चारों में से है नेक अमाल। बाकी तीन भी आप देख सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन है नेक अमाल, अच्छे अमाल, दीनदारी। जब आप अपना हम सफर चुनते हैं, वो सही वक्त है अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में प्लान करने का। जब हम इल्म हासिल करते हैं, इल्म दो किस्म का होता है, एक है दीनी इल्म और दूसरा है दुनियावी इल्म। हर वालदेन का फर्ज है कि वो अपने
बच्चों को तालीम दे। फ़र्ज़ है कि जो अहम दीनी इल्म है, जो बुनियादी बातें दीन के बारे में हैं, वो अपने बच्चों को सिखाए। सबसे अव्वल जो दीन की बात है वो है तौहीद। हर वालदेन को अपने बच्चों को सिखाना पड़ेगा तौहीद के बारे में, क्या अल्लाह एक है और उसके अलावा कोई माबूद नहीं। दूसरी बात है नमाज पढ़ना, तीसरी है ज़कात देना, चौथी है रोज़ा रखना, और पांचवी अगर हैसियत है तो हज करना। ये पांच अरकान हैं इस्लाम के। और इसके अलावा हमारा फ़र्ज़ है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात अपने बच्चों को सिखाएं। जो सबसे बेहतरीन तोहफा आप अपने बच्चों को दे सकते हैं वो है कुरान मजीद। अक्सर मुसलमान अपने बच्चों को सिखाते हैं अरबी पढ़ना ताकि वो कुरान मजीद की तिलावत कर सके, और 80% से ज़्यादा मुसलमान गैर अरब है, अजम हैं, वो अरबी नहीं जानते। लेकिन फिर भी उसके बावजूद खुसूसन हिंदुस्तान में, इस देश में, हम हमारे बच्चों को कुरान मजीद पढ़ना ज़रूर सिखाते हैं। अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे बच्चे कुरान मजीद की तिलावत तो कर सकते हैं लेकिन उस कुरान मजीद से हिदायत नहीं पाते क्योंकि हम अरबी नहीं समझते। तिलावत करना अच्छी बात है, आपको सवाब ज़रूर मिलेगा, लेकिन जो सवाब आपको जन्नत में लेके जा सकता है वो सवाब है कुरान मजीद की बातों पे अमल करना। अगर आप कुरान मजीद समझ नहीं सकेंगे तो आप अमल कैसा करेंगे। अफसोस की बात है कि हमारे वालदेन ने इसे अहम नहीं समझा कि वो हमें अरबी ज़बान सिखाए। लेकिन आज हमें हमारे बच्चों को अरबी ज़बान सिखाना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अल्लाह सुबहाना व ताला का कलाम खुद अपने आप समझ सके। सबसे बेहतरीन तोहफा अगर आप अपने बच्चों को देना चाहते हैं वो है अरबी ज़बान सिखाओ और कुरान मजीद पढ़ने के लिए कहो और उससे हिदायत पाओ। इससे बेहतरीन तोहफा मैं नहीं जानता हूँ कि बच्चों को अरबी ज़बान सिखाओ, पढ़ना और समझना, सिर्फ पढ़ना नहीं, पढ़ने के अलावा समझना, ताकि वो कुरान मजीद को पढ़ने के बाद अल्लाह सुबहाना व ताला के अहकामात पे अमल कर सके। दूसरी किस्म की इल्म है दुनियावी इल्म। वो दुनियावी इल्म जो आपको अपने रब, अपने खालिक के करीब ले जाता है वो आपके लिए बहुत बेहतरीन है। लेकिन वो इल्म जो कुरान और हदीस के खिलाफ है, अपने रब अपने खालिक से दूर ले जाता है, वो आखिरत में कोई फ़ायदे का नहीं। और आज के माशरे में सबसे बेहतरीन पेशा जो समझा जाता है वो है डॉक्टर का। अक्सर वालदेन की ख्वाहिश है कि मेरा बेटा डॉक्टर बने। डॉक्टरी के पेशे में जब इल्म हासिल करते हैं मेडिसिन के बारे में, इसमें कई फायदे हैं। मेडिसिन का इल्म जानने के बाद आप हजारों इंसानों की जान बचा सकते हैं, अच्छा है, लेकिन इस इल्म के ज़रिए आप गलत काम भी कर सकते हैं। एक तरफ है कि आप इंसानों की जान बचा सकते, दूसरी तरफ है कई बार नौजवान जब जिना करते हैं वो डॉक्टर के पास जाते अबॉर्शन करने के लिए, बच्चे को गिराने के लिए, हमल को गिराने के लिए। ये मेडिसिन के इल्म के ज़रिए कई डॉक्टर अबॉर्शन करते हैं उन नौजवानों के जिना को छुपाने के लिए। कई बार वालदेन को जब पता लगता है कि माँ के पेट में लड़की है तो वो चाहते हैं कि बच्चे को गिराए, अबॉर्शन करे, तो जाते डॉक्टर के पास। उस मेडिसिन के इल्म के ज़रिए वो डॉक्टर अबॉर्शन करता है, उस बच्चे को गिरा देता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 151 और सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 31 में कि आप अपने बच्चों का कत्ल मत करो,
अल्लाह सुबहाना व ताला आपकी और आपकी बच्चों की परवरिश करेंगे। आप फिक्र मत करो, आप अपने बच्चों का कत्ल मत करो, अल्लाह सुबहाना व ताला आपके बच्चों और आपकी परवरिश करेंगे। तो ये जो दुनियावी इल्म है, कई बार फ़ायदेमंद है, कई बार नुकसानदायक है। ऐसी मिसाल मैं सैकड़ों दे सकता हूँ, वक्त की किल्लत होने की वजह से मैं सिर्फ एक डॉक्टरी की मिसाल दिया। हम वालदेन का फ़र्ज है कि हम अच्छा माहौल अपने बच्चों को दें, और आज अक्सर वालदेन चाहते हैं कि हम हमारे बच्चे को एक अच्छी उम्दा अंग्रेज़ी स्कूल में डालें, कॉन्वेंट स्कूल में, और बहुत जद्दोजहद करते हैं बच्चे को कॉन्वेंट स्कूल में डालने के लिए। कई बार लाखों रुपया रिश्वत देते हैं ताकि मेरे बच्चे को कॉन्वेंट में एडमिशन मिले। आप अगर अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में डालते हैं जो मगरबी माशरे के बारे में आपके बच्चों को सिखाती है, जो अपने रब से दूर लेके जाती है, वो ऐसी मिसाल है जैसे कि आप अपने बच्चों के हाथ पैर बांध रहे हैं रस्सी से और उसको पानी में डाल रहे हैं और कहते हैं कि तैरो। आप अगर अपने बच्चे के हाथ पैर बांधेंगे और पानी में डालेंगे, वो बच्चा कैसा तैरेगा? जिम्मेदार कौन है? हम। और एजुकेशन के जरिए हम देखते हैं, स्कूल में कई मिसाल दे सकता हूं। स्कूल में सिखाया जाता है तहजीब के बारे में कि आप अपने वालदेन की देखभाल के लिए एक बूढ़े का घर कायम करो। आप अपने वालदेन की इज्जत करो और क्या करो, उनके लिए ओल्ड एज होम कायम करो। ये सिखाया जाता है तालीम में, वेस्टर्न तालीम में, ओल्ड एज होम, ताकि वालदेन जब बूढ़े हो जाए उनको अपने रास्ते से हटा दो, ओल्ड एज होम में डालो तो आप फ्री है, आप आजाद है, वो आपकी रुकावट बन रहे तो ओल्ड एज होम में डालो, ये इस्लाम के खिलाफ है। ओल्ड एज होम, बूढ़ों का घर, इस्लाम के खिलाफ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनाम में, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 151, सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29 आयत नंबर 8, और सूरह लुकमान सूरह नंबर 31 आयत नंबर 15 में कि हमने इंसानों को कहा है कि वो अपने वालदेन से अच्छा बर्ताव करे। और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इसरा में सूरह नंबर 17 आयत नंबर 23 और 24 में कि आप अपने रब की इबादत करो और उसके बाद अपने वालदेन से अच्छा बर्ताव करो, और दोनों में से एक या दोनों ज़ईफ हो जाए तो उनको उफ तक मत कहो, लेकिन उनके साथ अच्छा बर्ताव करो और उनके साथ हुस्न सलूक करो, और अल्लाह से दुआ करो कि उनको बरकत दे क्योंकि उन्होंने बचपन में मेरी परवरिश की। इस्लाम में जब वालदेन ज़ईफ हो जाते एक या दोनों, अल्लाह ताला फरमाते उफ तक मत कहो, और यहाँ मगरबी तालीम में हमें सिखाया जाता है ओल्ड एज होम बनाओ, ये इस्लाम के खिलाफ है। मगरबी तालीम में हमें सेक्स एडुकेशन सिखाया जाता है, और जो मैं मगरबी तालीम कह रहा हूँ वो हिंदुस्तान में भी बम्बई में भी हो रहा है। सेक्स एडुकेशन सिर्फ वेस्टर्न कंट्रीज में नहीं, इंडिया में भी, बम्बई में भी, आप कितने स्कूल में जाओ वहां आपको तालीम देने के लिए स्पेशलिस्ट आते हैं जिसे कहते हैं सेक्स एडुकेटर्स, और कहते हैं बच्चों से स्कूल में, छठी के बच्चों से, सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं, मगरबी ममालिक में नहीं, बम्बई शहर में, कहते हैं कि आप कॉन्डम का इस्तेमाल करो वरना बीमार हो जाएंगे, बीमारी फैलेंगी, कॉन्डम का इस्तेमाल करो वरना बच्चा पैदा हो जाएगा। आप मगरबी मुल्क में जाएंगे तो होर्डिंग लगे हैं, कॉन्डमाइज योर सेल्फ, सेव योर सेल्फ फ्रॉम एड्स, कॉन्डमाइज योर सेल्फ मतलब एड्स से बचने के लिए कॉन्डम का इस्तेमाल करो।
मगरबी मुल्क में तालीम ये देना चाहिए कि जिना मत करो, तो तालीम दे रहे जिना का रास्ता दिखा रहे, करो लेकिन बीमारी से बचने के लिए कॉन्डम का इस्तेमाल करो। हमारे माशरे को क्या हुआ है? और अफसोस की बात है, क्या पेरेंट्स को बुलाया जाता है और एक भी पेरेंट अपना मुंह भी नहीं खोलता है, एक भी पेरेंट, वो पेरेंट को भी तालीम दी जाती है कि अपने बच्चों से कहो कि कॉन्डम का इस्तेमाल करो। और जब मैं तकरीर किया था 10 साल पहले, एक स्टैटिस्टिक्स है यूके का, सन 1999 का, 1999 का, और वो स्टैटिस्टिक ये कहता है कि अक्सर लड़कियां 19 साल होने के पहले 90% से ज्यादा लड़की दे लूज दे वर्जिनिटी, हिंदी में कहूंगा कि वो जिना करती है। 90% से ज्यादा लड़कियां 19 साल होने के पहले यूके में जिना करती है। और एक स्टैटिस्टिक जो चंद साल बाद का है कि यूएसए में 95% ऑफ द गर्ल्स लूज दे वर्जिनिटी बिफोर दे लीव कॉलेज, 95%, 95%। चंद साल पहले मेरे एक दोस्त थे जो डॉक्टर है, बंबई शहर में एक कॉन्फ्रेंस अटेंड कर रहे थे ऑन एड्स, और उस कॉन्फ्रेंस में कहा गया था कि बंबई शहर में 70% से ज्यादा, more than 70% लड़कियां स्कूल से फारिग होने से पहले जिना करती है। मुझे यकीन नहीं हुआ कि बंबई शहर में, इंग्लैंड में हो सकता है, यूएसए में हो सकता है, बंबई शहर में मेडिकल कॉन्फ्रेंस ऑन एड्स, 70% से ज्यादा लड़कियां दे लूज दे वर्जिनिटी, उर्दू में कहूंगा जिना करती है, 70%। 10 लड़कियां जो स्कूल में जा रहे बंबई शहर में, 10 में से 7 जिना कर रही है। कान को यकीन नहीं होता, ये भी स्टैटिस्टिक से चंद साल पहले की। हम क्या सिखा रहे हमारे बच्चों को? इसीलिए जब एक सर्वे किया गया था यूके में, इंग्लैंड में, सिंगल सेक्स स्कूल और कोएड स्कूल के दरमियान एक सर्वे हुआ था, स्टडीज, कि जो स्कूल में सिर्फ एक जिन्स के बच्चे पढ़ते, सिर्फ लड़कियां या सिर्फ लड़के, और दूसरी जगह कोएड स्कूल, लड़के लड़कियां साथ में पढ़ती है, द रिजल्ट्स ऑफ अ सिंगल सेक्स स्कूल, जो तालीम का जो मयार है और जो रिजल्ट्स है कामयाबी एग्जामिनेशन में, सिंगल सेक्स एक जिन्स की स्कूल में और बेहतर है, जहां सिर्फ लड़कियां पढ़ते स्कूल में या सिर्फ लड़के पढ़ते, उसका रिजल्ट इम्तिहान में और बेहतर है बनिस्बत कोएड स्कूल के, क्योंकि कोएड स्कूल में बच्चे एक दूसरे से कंपटीशन लगाते कि कैसे अपने ऑपोजिट सेक्स में हीरो या हीरोइन बने, कैसे मुतासिर करे अपने दूसरे जिन्स को, लड़का लड़की को मुतासिर करना चाहता है और लड़की लड़के को। इसीलिए यूके गवर्नमेंट सोच रही थी कि हम और सिंगल सेक्स स्कूल खोले, एक जिन्स की स्कूल खोले, इस्लाम की तरफ आ रहे। ये थी मगरबी तालीम। मैं मिसाल दूंगा अभी ईसाई स्कूल के बारे में। हिंदुस्तान को अंग्रेज तो छोड़ के गए, लेकिन तालीम की बुनियाद अब भी क्रिश्चियन मिशनरीज के हाथ में। हिंदुस्तान में कई स्कूल है, अक्सर जितने स्कूल है हम जानते हैं, मेजॉरिटी जो एजुकेशन, जो बुनियादी एजुकेशन की तालीम है अक्सर शहरों में, वो क्रिश्चियन कॉन्वेंट स्कूल्स कर रहे हैं। और कई स्कूलों में बच्चों को किस तरीके से मुतासिर किया जाता है उसकी मिसाल दूंगा मैं। अक्सर स्कूल में, चाहे बम्बे में हो, दिल्ली में हो, बैंगलोर में हो, हैदराबाद में हो, अक्सर स्कूल में सुबह को उन्हें दुआ करनी पड़ती है ईसा अलैहि सलाम को, नऊज़ बिल्लाह, क्योंकि ईसाई मानते हैं क्या ईसा अलैहि सलाम खुदा है, नऊज़ बिल्लाह। और हर सुबह हमारे बच्चे ईसा अलैहि सलाम
से दुआ करते हैं, फिर भी हम लाखों रुपया डोनेशन दे रहे, रिश्वत दे रहे स्कूल में दाखिल करने के लिए, ताकि हमारे बच्चे हर सुबह शिर्क करें। वो तो क्या देखा जाएगा, मैं बच्चे को घर पे सिखाऊंगा। अफसोस की बात है कि बंबई तो छोड़िए, हमारे इलाके में जहां मेरा इदारा है इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन, उस मोहल्ले का नाम है डोंगरी, मैं स्कूल का नाम नहीं लूंगा, डोंगरी में एक मुसलमान की स्कूल है जहां बच्चे 95% से ज्यादा 95% से ज्यादा मुस्लिम पढ़ते हैं, मैनेजमेंट मुस्लिम, लेकिन उस स्कूल के कैलेंडर में जो प्रेयर्स पढ़ेंगे, आ लॉर्ड गिव अस आवर डे आवर डेली ब्रेड, बाइबल के कोटेशन है, ईसा अलैह सलाम से नऊज बिल्ला कह रहे हैं कि वो हमारा रब है और उससे दुआ कर रहे हैं। आप सोच सकते मुस्लिम मैनेज स्कूल, 95% मुसलमान पढ़ रहे हैं, मैनेजमेंट मुस्लिम, और बच्चे हर रोज बाइबल के वर्सेस पढ़ते सुबह को। जब पता चला तो हमने मैनेजमेंट से कांटेक्ट किया, अल्हम्दुलिल्लाह खुशी की बात है कि उनने उस दुआ को बदल दी, लेकिन कितने सालों से पढ़ा रहे थे मैं ये नहीं जानता हूं। कुछ स्कूल में आप देखेंगे कि नन्हे बच्चों को किस तरीके से उनके जहन को भड़काया जाता है। मिसाल के तौर पे कुछ स्कूल है जो हर सुबह में बच्चों से दुआ करवाते हैं, या अल्लाह हमको चॉकलेट दे, कोई चॉकलेट नहीं मिलती, हे राम मुझे चॉकलेट दे, कोई चॉकलेट नहीं, ओ जीसस मुझे चॉकलेट दे, और ऊपर से चॉकलेट गिरती है। वो बच्चे के जहन में क्या गुजरेगी, वो सोचेगा कि मैं अल्लाह से फरमान करता हूं, अल्लाह से दुआ करता हूं, कोई जवाब नहीं, राम से दुआ करता हूं, कोई जवाब नहीं, ईसा अलैहि सलाम से दुआ करता हूं, फौरन चॉकलेट मिलती है मुझे। फिर चॉकलेट के रैपर पे लिखा होता है या अल्लाह, बच्चा चॉकलेट को खोल के खाता है, चॉकलेट कड़वी होती है, चॉकलेट के रैपर पे लिखा होता है हे राम, चॉकलेट खोलते खाती है, चॉकलेट कड़वी होती है, चॉकलेट के रैपर पे लिखा होता है ओ जीसस, बच्चा चॉकलेट खाता है, चॉकलेट मीठी होती है। एक लफ्ज कहे बिना उस बच्चे के जहन पे फौरन, उस नन्हे से बच्चे के जहन पे ये समझ में आता है कि ईसा अलैह सलाम हमारा कहना मानते और हमें अच्छी चीजें देते हैं। ऐसी कई मिसाल है, मैं और एक मिसाल दूंगा। स्कूल में बच्चे पिकनिक के लिए जाते, कुछ स्कूल में साल में एक बार, कुछ स्कूल में साल में दो बार। जब पिकनिक पे जाते तो बस खराब हो जाती है, तो टीचर कहती है अभी दुआ करो कि बस अच्छी हो जाए, बोलो बच्चों या अल्लाह बस शुरू हो जाए, तो या अल्लाह बोलते इग्निशन देता है ड्राइवर, बस नहीं शुरू होती, हे राम बस को ठीक कर दे, इग्निशन देता है ड्राइवर, बस सीधी नहीं होती, ओ जीसस बस को ठीक कर दे, और बस ठीक हो जाती, करकर शुरू हो जाती है। उस बच्चे के जहन पे, नन्हे से बच्चे के जहन में ये मालूम हो जाता है कि मेरा मददगार सिर्फ ईसा अलैहि सलाम है, नऊज़ बिल्ला, और वो ही हमारा ईश्वर है। वालदेन का फर्ज है कि अपने बच्चों को सही तालीम दे और सही तरबियत दे। इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, सही हदीस में है, सही मुस्लिम के जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 1631 में, कि अल्लाह के रसूल फरमाते कि इंसान के मरने के बाद उसके सारे अच्छे आमाल खत्म हो जाते सिवाय तीन चीज के। नंबर 1 सदका जारिया, ऐसा सदका करो जो हमेशा के लिए जारी रहे।
दूसरा इल्म नाफिया, ऐसा इल्म जो लोगों को फायदा पहुंचाए, और तीसरा वलदुल सालेहा, नेक औलाद जो वालदेन के लिए दुआ करते हैं। तो इंसान के मरने के बाद उसके सारे अच्छे आमाल का जो अकाउंट रहता है वो बंद हो जाता है सिर्फ तीन चीज के, एक है सदके जारिया, दूसरा इल्म नाफिया जो इल्म से लोगों को फायदा हो रहा है, और तीसरा वलदुल सालेहा में अच्छे नेक औलाद जो वालदेन के लिए दुआ करते हैं। तो अगर आप अपने बच्चों को सही तालीम दे, अपने रब की तरफ ले जाए, इंशाअल्लाह वो आपकी जन्नत का रास्ता बन सकते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इसका जिक्र सही हदीस में है, सही बुखारी जिल्द नंबर 2 किताबुज्जुमा चैप्टर नंबर 11 हदीस नंबर 893 में, जिसका जिक्र तिर्मिज़ी में भी आता है जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 1376 में, जहाँ अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि हर इंसान चारवा है, एवरी ह्यूमन बीइंग इज अ शेपर्ड, हर इंसान जिम्मेदार है, इमाम चारवा है रियाया के, इमाम जिम्मेदार है अपने लोगों के, आदमी जिम्मेदार है अपने अहलो आवाल का, अपने बीवियों और बच्चों के लिए, एक औरत चारवा है जिम्मेदार है अपने शोहर के घर के, अपने बच्चों की, और नौकर जिम्मेदार है अपने मालिक की प्रॉपर्टी के। हर इंसान चारवा है, शेपर्ड है, जिम्मेदार है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वालदेन अपने बच्चों के जिम्मेदार है, क्या क्या तालीम वो अपने बच्चों को देते हैं। इसीलिए हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है, हजरत उमर जो दूसरे खलीफा थे रज़ियल्लाहु अन्हु, वो फरमाते हैं कि 1000 मुत्तकी मुसलमान, 1000 नमाज पढ़ने वाले मुसलमान की मौत सहन करना आसान है बनिस्बत एक आलिम के, जो अल्लाह के हराम और हलाल के अहकाम जानता है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते कि अगर 1000 मुत्तकी मुसलमान, नेक मुसलमान, नमाज पढ़ने वाले मुसलमान मरते हैं, वो सहन करना आसान है बनिस्बत एक आलिम के, जिसके पास अल्लाह के हुक्म फर्ज हलाल और हराम के बारे में जानता हो। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु एक वक्त कहते हैं साहबा से कि आपकी क्या ख्वाहिश है कि ये कमरा किससे भर जाए ताकि मैं इसका इस्तेमाल कर सकूं अल्लाह का दीन फैलाने के लिए, सबसे बेहतरीन ख्वाहिश क्या हो सकती है। तो एक साहबा फरमाते हैं, मेरी ख्वाहिश है कि ये रूम, ये कमरा सोने से भर जाए ताकि मैं इसका इस्तेमाल कर सकूं अल्लाह का पैगाम फैलाने के लिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते, इससे बेहतरीन ख्वाहिश क्या हो सकती है। तो दूसरे साहब उठ के कहते कि मैं ख्वाहिश करूंगा कि ये कमरा हीरे और जवाहरात से भर दे ताकि मैं इसका इस्तेमाल अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का दीन फैलाने के लिए कहूं, अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का दीन फैलाने के लिए करूं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते, इससे बेहतरीन ख्वाहिश क्या हो सकती है। तो साहबा फरमाते, या अमीरुल मोमिनीन, आप हमसे कहो इससे बेहतरीन ख्वाहिश क्या हो सकती। इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते कि मेरी ख्वाहिश है कि ये कमरा दाई से भर जाए, जैसे माज़ इब्न जबल, अबू उबैदा बिन जर्रा,
हुज़ैफ़ा बिन अल-यमन रज़ियल्लाहु अन्हु, ताकि मैं इनको भेजूं अल्लाह का दीन फैलाने के लिए। इस कॉल से हमें पता चलता है कि सबसे बेहतरीन है मैन पावर। हम इंसान समझते हैं कि सबसे ज्यादा जरूरत है दौलत की। दौलत ठीक है, जरूरत पड़ सकती है, लेकिन सबसे अव्वल नंबर पे नहीं, सबसे अव्वल है मैन पावर। अच्छे लोग पैदा करो, अच्छे लोग बनाओ, अच्छे लोग तैयार करो। आप अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ेंगे, अल्लाह के रसूल ने क्या दौलत पीछे छोड़ी? अल्लाह के रसूल ने सहाबा तैयार किए, और ये सहाबा ने अल्लाह का दीन फैलाए। मिसाल है हमारे पास हजरत अबू बकर की, हजरत उमर की रज़ियल्लाहु अन्हु, एक एक मिसाल। तो दीन फैलाने के लिए पैसे की जरूरत नहीं। अगर 10 अहम चीज है, हो सकता है कि 10वें नंबर पे पैसा आ सकता है, अव्वल नंबर पे नहीं। आज हम मुसलमान के पास क्या पैसे की कमी है? आज हम मुसलमान के पास काला सोना है, अरबों के पास पैसों की कमी है? क्या हालत है मुसलमान की? एकदम नीचे है। सब लोग हमको लात मार रहे, मीडिया पे हमको जलील कर रहे। इतना पैसा हमारे पास है, मैं कई अरब को जानता हूं जो 10-10 बिल गेट्स को अपने खिसे में रखेगा। कितने? 10-10 बिल गेट्स को एक एक खिसे में। ये फोर्ब्स की लिस्ट पे मत जाइए आप, ये फोर्ब्स की लिस्ट सिर्फ चंद ताजिर को लेके अपनी लिस्ट बनाते, फरिश बनाते हैं। अल्लाह ने मुसलमानों को पैसा कम नहीं दिया, फिर भी हमारी हालत है। क्यों? इसकी क्या वजह है? इसके बारे में मैं कहूंगा इंशाल्लाह कुछ देर बाद। तो दौलत दीन फैलाने के लिए जरूरी नहीं है, और अल्लाह ने आपके सामने जो नाचीज खड़ा है, मैं जानता हूं कि 20 साल पहले हमने कायम की थी हमारी इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन। मैंने मेरे वालिद से कहा कि आप लाखों रुपया भार देते हैं खैरात में, मुझे 5,000 रुपया दो महीने का। हमने इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन शुरू किए 5,000 रुपया महीने से, बस 5,000 रुपया। 20 साल बाद अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मदद से, अल्लाह की हिदायत से, अल्लाह की मेहरबानी से आज हम ऐसे मकाम पे पहुंचे हैं माशाल्लाह कि दुनिया में कोई भी नॉन गवर्नमेंट प्राइवेट दावा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो हमारे पास लोग हैं, जो वॉलंटियर्स है, जो दाई है, वो इंपॉर्टेंट है। लोग समझते कि पैसा जरूरी है, पैसा मेरे हिसाब से जरूरी नहीं है। ठीक है, 10वें नंबर पे आ सकता है, अहम नहीं है। 5,000 रुपया महीना से शुरू किए, और आज अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। सो हमें हमारे बच्चे को तालीम देना चाहिए, एक एक बच्चे को ऐसी तालीम देना चाहिए कि वो दीन के करीब आए और अपना दीन फैला सके। हम अगर सहाबा की सीरा पढ़ेंगे, एक एक मिसाल हमें मिलेंगी उसमें। और इसकी जिम्मेदारी है हम वालदेन की। अब तारीख पढ़ेंगे तो चंद मिसालें मिलती हैं हमें। हमें मिसाल मिलती है अल्लामा इकबाल की वालदा के बारे में। हम जब किताबें पढ़ते अल्लामा इकबाल के जिंदगी के बारे में, तो पता चलता है कि अल्लामा इकबाल के वालिद एक ऐसा पेशा करते थे जो रिबा से जुड़ा था, जो सूद से जुड़ा था। और अल्लामा इकबाल की वालदा इसे बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। तो जब अल्लामा इकबाल पैदा हुए, अल्लामा इकबाल की वालदा ने
अपने छाती का दूध, अपना दूध अपने बेटे को नहीं पिलाया। वो चाहती थी कि मेरे बेटे के जिस्म में एक बूंद भी हराम कमाई नहीं जाए। तो अल्लामा इकबाल की वालदा ने क्या किया, अपने जेवरात बेचे जो खुद के थे, अल्हम्दुलिल्लाह हलाल कमाई के थे, जेवरात को बेच के एक बकरी खरीदी और उस बकरी के दूध से परवरिश की अल्लामा इकबाल की। और अल्लाह ने फिर उनके शौहर को हिदायत दी और वो भी सीधे रास्ते पे आ गए। और फिर अल्लाह ने ऐसा शख्स, अल्लामा इकबाल जैसा शख्स बनाया। ऐसी कई मिसालें। और एक मिसाल है वालदा की, शेख अब्दुल कादिर जिलानी की, रहमतुल्लाह अलैह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्हम्दुलिल्लाह तौहीद पे थे और उन्होंने इस शहर हिंदुस्तान में इस्लाम का दीन फैलाया। उनका बड़ा हाथ है और वो तौहीद पे थे, इस्लाम का सही पैगाम घरों तक पहुंचाया। और उनकी वालदा ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को सिखाया था कि बेटा तू हमेशा सच बोलना, कभी झूठ मत बोलना, चाहे तेरा नुकसान हो चाहे तेरी जान जाए। एक वक्त जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब एक सफर कर रहे थे तो उनकी वालदा ने कुछ अशरफियां उनके कपड़े में सी दी ताकि वो गुम ना जाए, ताकि कोई उन्हें चोरी ना करे। जब वो सफर पे निकलते हैं तो एक डाकुओं का ग्रुप उन्हें पकड़ लेता है और जब जांच पड़ताल करने के बाद कुछ पैसा नहीं मिलता है तो वो डाकू कहते हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से, क्या तेरे पास कुछ पैसे नहीं? उन्होंने कहा हाँ है, मेरी माँ ने मेरे कपड़ों में सी ली है। और वो जगह दिखाते हैं। वो डाकुओं ने कहा कि अगर ये बच्चा हमें नहीं बताता तो हमें कभी ये अशरफिया नहीं मिलती है। वो इतने खुश हुए इस बच्चे के ईमानदारी से और पूछा कि तुमने हमें सच क्यों कहा? तो उसने कहा कि मेरी माँ ने मुझे सिखाया है कि कभी झूठ नहीं बोलना चाहे मेरी जान जाए। वो डाकू इतने खुश हुए कि उन्होंने डाका डालना छोड़ दिया। ऐसे कई मिसाल मिलती हैं। जब तारीख पढ़ते हमें मिसाल मिलती है तारीख पढ़ने के बाद, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा, वो यमनी थी और उनके वालिद कुरैश थे और बचपन में ही उनके वालिद का इंतकाल हो जाता है तो उनकी वालदा जिद्दोजहद करती है और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की परवरिश करती है। और उनकी ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा उलमा के दरमियान अपना बचपन गुजारे, इसीलिए सारा इंतज़ाम करती है और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को मक्का भेजती है उलमा के दरमियान जीने के लिए। तो बचपन से इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उलमा के दरमियान उनकी परवरिश होती है। और अल्लाह सुबहाना व ताला ऐसे एक इमाम को खड़ा करते हैं, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह। कुर्बानी थी, प्लानिंग थी उनकी वालदा की, मुस्तकबिल सोचा उनके वालदा ने। मैं और एक मिसाल दूंगा, इमाम बुखारी की रहमतुल्लाह अलैह। इमाम बुखारी की वालदा का बड़ा हाथ है इमाम बुखारी की परवरिश करने के लिए रहमतुल्लाह अलैह। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की याददाश्त बहुत बेहतरीन थी, बहुत पुख्ता थी, लेकिन अफसोस की बात है कि बचपन में ही वो अपनी आँख की रोशनी खो देते हैं। आँख की रोशनी खोने के बाद उस वक्त के सबसे बेहतरीन डॉक्टर को दिखाने के बावजूद उनकी आँख की रोशनी नहीं आती। उसके बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा रोज लगातार अपने रब, अपने खालिक अल्लाह सुबहाना व ताला से दुआ करती है कि मेरी बेटी की रोशनी लौटा दे।
उसके बाद कई अरसों बाद अल्लाह सुभाना व तआला उनकी वालदा की दुआ सुनते और उनकी वालदा के ख्वाब में आते हैं हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते कि तेरे बेटे की रोशनी लौटा दी गई है। और सुबह को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वो फिर से देख सकते हैं। तो ये मिसाल है वालदा की, किस तरीके से उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश की। मैं और एक मिसाल दूंगा। दो लोग थे जो आपस में बहुत मोहब्बत करते थे, फारूक और सालेहा। और फारूक और सालेहा आपस में मोहब्बत करते थे, उन्होंने शादी की। शादी के 3 महीने बाद जिहाद का ऐलान होता है और फारूक जाते हैं जिहाद पर। जिहाद के जाने से पहले वो अपनी अहलिया, अपनी बीवी सालेहा को 30,000 दिनार देते हैं। 30,000 दिनार एक यूके के आदमी ने कैलकुलेट किया और कहा कि वो होते 2 मिलियन पाउंड। 2 मिलियन पाउंड को मैं तब्दील करूंगा रुपये में, हो जाता है 15 करोड़ रुपये। वो देते हैं 30,000 दिनार, 2 मिलियन पाउंड, 15 करोड़ रुपये अपनी अहलिया को और कहते हैं कि इसे महफूज रखो, इसे खर्च मत करो, मैं जियाद के लिए जा रहा हूँ। और फिर वो जियाद के लिए जाते और कहते हैं कि इंशाअल्लाह मैं 3 महीने में वापस लौटूंगा। उनके जाने के चंद महीने बाद उनकी अहलिया सालेहा को एक बेटा पैदा होता है। 1 साल गुजरने के बाद उनके शोहर वापस नहीं आते, 2 साल गुजरने के बाद वापस नहीं आते, 2.5 साल बाद एक शख्स आके कहता है सालेहा से कि मैंने तुम्हारे शोहर फारूक को देखा कि वो गिर गए और वो घायल हो गए। फिर चंद साल गुजरते हैं, फिर भी फारूक वापस नहीं आते। तो उसकी अहलिया समझती है कि मेरे शोहर का इंतकाल हो गया। लेकिन 30 साल बाद फारूक वापस मदीना लौटते हैं और उनकी ख्वाहिश थी कि मैं मेरी अहलिया से मिलूं। लेकिन वो बहुत परहेजगार थे, मदीना में आने के साथ सबसे पहले जाते मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए। नमाज पढ़ने के बाद वो देखते हैं कि कई उलमा आपस में इल्म के बारे में गुफ्तगु कर रहे हैं और उनमें से एक नौजवान, तकरीबन 30 साल का नौजवान जिसका नाम था शेख अब्दुर्रहमान, वो सबसे बेहतरीन आलिम था, वो उससे काफ़ी मुतासर होते। फिर वो जाते हैं अपने घर की तरफ। जब घर में दाखिल होते हैं तो अपनी बीवी सालेहा से मिलते हैं। वो दोनों खुशी के मारे रो पड़ते हैं। उसके बाद फारूक पूछता है कि मेरे 30,000 दिनार तो महफूज है ना, आपने उसे खर्च नहीं किए। तो उसकी अहलिया पूछती है, आप घर आने के पहले मस्जिद गए थे? हाँ बिल्कुल सही, मैं मस्जिद गया था। वहाँ आपने उलमा को देखा? हाँ मैं देखा। कैसे? बहुत अच्छे। खुशी की बात है कि इस शहर में ऐसे उलमा हैं। तो उसकी अहलिया उससे पूछती है, सबसे बेहतरीन आलिम आपको कौन लगे? तो फारूक कहते, सबसे बेहतरीन आलिम थे शेख अब्दुर्रहमान। तो उसकी अहलिया पूछती है कि अगर अल्लाह आपको शेख अब्दुर्रहमान जैसा इल्म दे तो आप कितना खर्चा कर सकते इस इल्म के लिए? तो फारूक कहता है, ये सारे 30,000 दिनार मैं खर्च कर सकता हूं ऐसा इल्म हासिल करने के लिए। फिर उसकी बीवी पूछती है कि अगर आपका बेटा हो उसे ऐसा आलिम बनाने के लिए आप कितना खर्च करेंगे? तो फारूक कहते, मैं 30,000 दिनार से ज्यादा खर्चा कर सकता हूं, 15 करोड़ रुपये से ज्यादा खर्चा कर सकता हूं अपने बेटे को शेख अब्दुर्रहमान बनाने के लिए। तो उसकी अहलिया कहती है, आपके जाने के बाद मुझे एक बेटा पैदा हुआ और ये शेख अब्दुर्रहमान आपका बेटा है और आपके 30,000 दिनार मैंने खर्च किए इसको आलिम बनाने के लिए। आप सोच सकते, उस वक्त बेटे को आलिम बनाने के लिए
वालदा खर्चा करती है 30,000 दिनार, 2 मिलियन पाउंड्स, 15 करोड़ रुपये। आज कौन सा मुसलमान अपने बेटे को आलिम बनाने के लिए 15 करोड़ रुपया खर्चा करने को तैयार है? हाँ, डॉक्टर बनाने के लिए नो प्रॉब्लम, डोनेशन देंगे, रिश्वत देंगे, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़। डॉक्टर अमेरिका भेजने के लिए, मेरा बेटा अमेरिका में पढ़ रहा है, 2 करोड़ खर्चा करेंगे, 3 करोड़ खर्चा करेंगे। क्यों? बेटा अमेरिका में पढ़ रहा है, स्टेटस। मैं ये जानना चाहता हूं कि कितने मुसलमान अपने बेटे को आलिम बनाने के लिए 15 करोड़ खर्चा करेंगे। गिनती के आपको मिलेंगे उंगलियों पे। है अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी हमारे मुआशरे में ऐसे मुसलमान हैं, लेकिन बहुत कम, उंगलियों पे गिन सकते, बहुत कम, लेकिन है अल्हम्दुलिल्लाह। हम देखते हैं कि आज हम मुसलमान सारे तरफ से पीटे जा रहे हैं। हम मुसलमान आज माशरे में सबसे नीचे दर्जे के लोग कहलाए जाते हैं। मीडिया में देखिए, लोग अपने आप को मुसलमान कहने के लिए डरते हैं। जब हम तारीख पढ़ते हैं, 8वीं से 12वीं सदी में, 8th to the 12th century, यूरोपियंस कहते थे द डार्क एजेस, अंधेरा दौर। अंधेरा किसके लिए? यूरोपियंस के लिए। उस वक्त मुसलमान इल्म की चोटी पे थे, मुसलमान साइंस और टेक्नोलॉजी में एकदम ऊंचे थे। ये मगरबी मुमालिक अंधेरे में थे, इंसानियत नहीं। हम स्कूल में पढ़ते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन सबसे पहले जो साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया वो विलियम हार्वी है, तकरीबन 400 साल पहले। तहकीक करने पे पता चलता है कि विलियम हार्वी से 400 साल पहले, यानी 800 साल पहले आज से, इब्ने नफीस सबसे पहले इंसान थे जिसने ब्लड सर्कुलेशन के बारे में जिक्र किया। और अल्लाह सुबहाना व ताला कुरान मजीद में सूरह नहल में सूरा नंबर 16 आयत नंबर 66 में ब्लड सर्कुलेशन का जिक्र करते इब्ने नफीस से 600 साल पहले। आज से 1400 साल पहले, विलियम हार्वी से 1000 साल पहले और इब्ने नफीस से 600 साल पहले ब्लड सर्कुलेशन का जिक्र है कुरान मजीद में। आज हम जानते हैं साइंस तरक्की करने के बाद कि इंसान जब खाना खाता है तो खाना पेट में जाता है, पेट से जाता है अतड़ियों में, अतड़ियों से खून के जरिए कई अज़ाओं में जाता है, ऑर्गन्स में जाता है, इंक्लूडिंग मेमोरी ग्लैंड, इंक्लूडिंग छाती के पिस्ते में, जहाँ से निकलता है दूध। कुरान मजीद में ब्लड सर्कुलेशन और दूध के बनने के बारे में नर्शल में कहा गया है, सूरह नहल में सूरह नंबर 16 आयत नंबर 66 में अल्लाह ताला फरमाते कि भेड़ बकरियों और गायों में आपके लिए एक मिसाल है, आपके लिए मिसाल है। इनमें से इनके पेट के दरमियान और खून के दरमियान से निकलता है दूध जो इंसानों के लिए फायदेमंद है। इस आयत में अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं ब्लड सर्कुलेशन एंड प्रोडक्शन ऑफ मिल्क के बारे में। उस वक्त इब्ने नफीस सबसे पहले इंसान थे जिसने समझाया ब्लड सर्कुलेशन के बारे में। हम स्कूल में जब वर्ल्ड मैप ऑफ ज्योग्राफी हम ड्रॉ करते स्कूल में, सबसे पहले शख्स जिसने दुनिया का नक्शा बनाया उसका नाम था अल इदरूसी, सन 1154 में, 1154 में। लेकिन मुसलमान जब नक्शा बनाते थे दुनिया का, ऊपर था साउथ पोल, नीचे था नॉर्थ पोल, बीच में था काबा। वेस्टर्न कार्टोग्राफर्स आए और नक्शे को उल्टा किया, वर्ल्ड मैप को उल्टा किया, नॉर्थ पोल ऊपर, साउथ पोल नीचे, लेकिन फिर भी काबा बीच में, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले इंसान थे अल इदरूसी, सन 1154 में। हम जो सीखते हैं स्कूल में न्यूमरल्स,
दो किस्म के न्यूमरल्स है, 1, 2, 3, 4, 5, 6। एक किस्म के न्यूमरल्स है रोमन न्यूमरल्स, एक लकीर ऊपर दो, फिर दूसरी लकीर, जो बहुत मुश्किल है लिखना। हम हिंदुस्तानी लोग ने एजाज किए जीरो को, अरब ने जीरो को लिए और तरक्की करने के बाद डेसिमल पॉइंट ऐड किए और दुनिया को दिखलाया अरबिक न्यूमरल्स। तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 हम पढ़ते हैं, उसे कहा जाता है अरबिक न्यूमरल्स, क्योंकि अरबों ने एजाज किया डेसिमल पॉइंट्स और जीरो को मिला के 1, 2, 3, 4 जो हम लिखते हैं वो मुसलमान ने एजाज करा है अरबिक न्यूमरल। हम जब मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं पाइथागोरस थ्योरम के बाद, पाइथागोरस थ्योरम जो हम पढ़ते हैं स्कूल में, उसका फॉर्मूला है दैट द स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेनस इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द अदर टू साइड्स ऑफ द ट्राइंगल। ट्राइंगल के अंदर जो सबसे बड़ा लाइन है उसका स्क्वायर इक्वल है बाकी दो ट्राइंगल के साइड्स के स्क्वायर को जमा करने के बाद। पाइथागोरस थ्योरम के बारे में सीखते हैं, लेकिन उस थ्योरम में ये नहीं हम सीखते कि पाइथागोरस थ्योरम को सबसे पहले किसने कहा था। अल-थुसी, अल-थुसी मुसलमान था। मैथमेटिक्स में हम सीखते ट्रिग्नोमेट्री के बारे में, हु इज द फादर ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के फादर है, ट्रिग्नोमेट्री के वालिद है अल-बरूनी, मुसलमान। कितने लोग जानते अल-खिंदी को? अल-खिंदी ने कहा कि ऑल लॉज आर रिलेटिव। उस वक्त जब गैलीलियो, डेस्कार्टेस, आइजक न्यूटन कहते थे कि ऑल लॉज आर एब्सोल्यूट, उस वक्त अल-खिंदी कहते थे ऑल लॉज आर नॉट एब्सोल्यूट। उसके बाद कई साल बाद अल्बर्ट आइंस्टाइन आए, उन्होंने प्रोपाउंड किया थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। हम सब जानते हैं अल्बर्ट आइंस्टाइन को मिला नोबेल प्राइज, कितने लोग जानते हैं अल-खिंदी के बारे में? कितने लोग? ये असर है मगरबी तालीम का। असल में जो थे साइंटिस्ट उनका नामो निशान मिट गया। हम स्कूल बुक्स में अल-खिंदी के बारे में नहीं पढ़ते, इब्ने रफीस के बारे में नहीं पढ़ते, अल-थुसी के बारे में नहीं पढ़ते, अल-अदरीसी के बारे में नहीं पढ़ते। कई साल पहले तीन भाई थे, मोहम्मद, अहमद और हसन शाकिर। ये तीन भाइयों ने रेड सी पे एक डिग्री के जरिए सरफेस एरिया मेजर किया सारे अर्थ का, अपने इस धरती का सरफेस एरिया मेजर किया। उस वक्त जब लोग समझते थे कि धरती चपटी है, द अर्थ इज फ्लैट, उस वक्त ये तीन भाइयों ने रेड सी के एक डिग्री के जरिए सरफेस एरिया मेजर किया, जो आज साइंस कहती है माशाल्लाह काफी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह सही है। हम पढ़ते केमिस्ट्री में फादर ऑफ केमिस्ट्री गेबर, गेबर का नाम कभी कभी हम सुनते हैं। गेबर कौन है? गेबर जाबिर, जाबिर इब्न हय्यान। वो गेबर लगता है वेस्टर्नर है, अंग्रेज है गेबर। गेबर तो कौन पहचानेगा मुसलमान है? जाबिर, जाबिर इब्न हय्यान। वो जाबिर इब्न हय्यान थे जो फादर थे केमिस्ट्री के। पहला शख्स जिसने अल्कोहल को डिस्टिल किया उसका नाम है जाबिर इब्न हय्यान। ये अल्कोहल जो लफ्ज है अंग्रेजी, वो अरबी लफ्ज अलगुल से आता है। अलगुल के मानी ईविल स्पिरिट, मतलब शैतान जैसी चीज। अलगुल से लफ्ज आता है अल्कोहल, अरबी लफ्ज से। गेबर, गेबर हमारी किताब में गेबर लगता है क्या कोई अंग्रेज, अंग्रेज साइंटिस्ट है। जाबिर, जाबिर इब्न हय्यान। हम जब तारीख की तहकीक करते हैं साइंटिफिक तारीख की, हमें पता चलता है कि मोहम्मद जकरिया राजी, जो अल्हम्दुलिल्लाह मेडिसिन के मैदान में माहिर थे, उन्होंने दो किताब लिखी स्मॉल पॉक्स और मीजल पे। हम जब साइंटिफिक तारीख तहकीक करते हैं पता चलता है कि अली इब्ने अब्बास ने 20 जिल्द लिखी थी थ्योरी एंड प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन के बारे में। और आज की साइंस कहती है कि एक मशहूर शख्स थे एविसीना, एविसीना जिसे कहा जाता था एरिस्टोटल ऑफ द ईस्ट, जो बहुत फेमस फिलोसोफर थे, मैथमेटिशियन थे। एविसीना, उसका असल नाम था अली इब्न सीना। एविसीना लगता है कि अंग्रेज नाम, एविसीना, एविसीना, अली इब्न सीना।
तो जब हम तहकीक करते साइंटिफिक हिस्ट्री की, हमें पता चलता है कि उस वक्त साइंस के मैदान में सबसे ऊंचे मयार पे मुसलमान थे, और उस वक्त गैर मुसलमान को भी अगर साइंस की तहकीक करना था उनको फर्ज था कि वो अरबी सीखे। अगर साइंस की तहकीक करना है और अच्छे मयार पे पहुंचना, जिस तरीके से आज अंग्रेजी अहम है, उस वक्त सैकड़ों साल पहले साइंस के मैदान में माहिर बनने के लिए आपको अरबी सीखना फर्ज था। उस वक्त हम मुसलमान उरुज पे थे, आज हम नीचे। क्यों? उस वक्त हम मुसलमान कुरान और हदीस के करीब थे, हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के फरमान पे अमल करते थे। आज अफसोस की बात है, हम मुसलमान अल्लाह और अल्लाह के रसूल से कोसों दूर है, मीलों दूर है। आज की हमारे हालत जो है इस दुनिया में, क्योंकि हम मुसलमान दीन से दूर है, और ईसाई उरुज पे है क्योंकि वो भी अपने दीन से दूर है। वो लोग अपने दीन से दूर है जो गलत दीन है और उरुज पे पहुंच गए, हम हमारे सही दीन से दूर है, दीनुल हक से, और आज हमारी हालत कि हम नीचे है। ये फिक्र के साथ 20 साल पहले मैं भी कश्मकश में था कि क्यों ना हम ऐसा स्कूल कायम करें जिसमें तालीम दोनों जहां के लिए हो। तकरीबन 19 या 20 साल पहले मैंने अल्लाह से दुआ की। पहले क्योंकि आप जानते होंगे कि मैं डिबेटिंग में बहुत माहिर था, मैं सोचता था अरे कोई भी बीवी होंगी चंद महीने में मैं उसे लाइन पे लेके आऊंगा, ये मेरी सोच थी उस वक्त 22 साल 23 साल पहले। अल्लाह ने मुझे फन दिया डिबेटिंग का, कोई भी शख्स होगा उसको 3-4 महीने में लाइन पे लेके आएंगे। फिर तकरीबन 20 साल पहले अल्लाह ने मुझे हिदायत दी, फिर मैं अल्लाह से दुआ करने लगा कि मुझे ऐसा हम सफर दे जो मेरे लिए सबसे बेहतरीन हो, मुझे सबसे बेहतरीन बीवी दे। और अल्लाह ने मेरी दुआ पूरी की, और तकरीबन 19 साल पहले इस बंबई शहर में तो मुझे कोई नहीं मिला, तो अल्लाह ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह पूना शहर से मेरा हम सफर चुना। और मुझे अब भी याद है कि तकरीबन 19 साल पहले मैंने मेरे होने वाली बीवी से एक सवाल पूछा था कि अगर आपको कोई शख्स 10,00,000 रुपये देगा तो आप क्या करेंगे। तो मेरी होने वाली अहलिया ने फरमाया कि मैं ये पैसे को खर्च करूंगी एक इस्लामिक स्कूल कायम करने के लिए। दस लाख 20 साल पहले तकरीबन आज के तकरीबन 2-3 करोड़ हो सकते, 2-3 करोड़ रुपये। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस जवाब से काफ़ी खुश हुआ, और अल्लाह सुबहाना व ताला ने मेरी दुआ सुन ली और मुझे दुनिया में सबसे बेहतरीन बीवी दी। बम्बई में नहीं मिली तो अल्लाह ताला ने पूना से मुझे दी, और अल्हम्दुलिल्लाह शादी के चंद साल बाद मैं और मेरी अहलिया ने दिगर ममालिक का सफ़र किया। हमने जब तहकीक की पता चला कि कई इस्लामिक स्कूल है अमेरिका में, यूके में, कनाडा में, साउथ अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, तो क्योंकि लोग मुझे तकरीर के लिए बुलाते थे और माशाल्लाह मेरी अहलिया भी दाई थी, मैं चाहता था कि मुझे सिर्फ एक अच्छी दीनदार दाई मिले मेरे हम सफ़र के लिए। मैंने अल्लाह से ये नहीं कहा कि मुझे खूबसूरत बीवी दे या अच्छे ख़ानदान की बीवी दे या अमीर बीवी दे, सिर्फ दुआ की एक अच्छी दीनदार दाई बीवी दे। लेकिन अल्लाह सुबहाना व ताला ने दाई के साथ साथ दीनदार के साथ साथ खूबसूरत बीवी भी दी और अच्छे ख़ानदान से भी दी, जिसे उर्दू में कहते सोने पे सुहागा।
शादी के चंद साल बाद, क्योंकि मेरी बीवी भी दाई थी, तो मैं तकरीर करने के लिए लोग मुझे बुलाते थे, मेरी बीवी को बुलाते थे। मैं तकरीर कर रहा था आवाम में, मेरी बीवी तकरीर करती थी सिर्फ खवातीन में। और अल्लाह के फजल से कई ममालिक में मेरे साथ साथ उसने भी तकरीर दी, अमेरिका, कैनेडा, यूके, सिंगापुर, मलेशिया, सऊदी, यूएई, ऑस्ट्रेलिया, अल्हम्दुलिल्लाह कई ममालिक में। इसके साथ साथ हमारा सफ़र शुरू हुआ इस्लामिक स्कूल को देखने का, और हमारा मिशन बन जाएगा 2-3 साल में जितने सबसे बेहतरीन स्कूल थे दुनिया में इस्लामिक स्कूल उस वक्त, तकरीबन 13-14 साल पहले, हमने जाके उस स्कूल का सफ़र किया, मैनेजमेंट से गुफ्तगू की, और कई शहर खुसूसन साउथ अफ्रीका, कैनेडा, यूएसए, ये मशहूर था इस्लामिक स्कूल में। लेकिन जब हमने इन इस्लामिक स्कूल का सफ़र किया, हमें अफसोस हुआ कि उनका मेन मकसद था ये स्कूल में कोई शराब न पिए, ये स्कूल में कोई ड्रग ना ले, इस स्कूल में लड़कियों को हिजाब पहनने की इजाज़त हो, इस स्कूल में बच्चे नमाज पढ़े, ये इनका मकसद था। ऐसे स्कूल तो हर मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल, अक्सर मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल जो हिंदुस्तान में हैं, 12-13 साल पहले वहाँ ड्रग नहीं मिलते थे, शराब नहीं मिलती थी, लड़कियाँ हिजाब पहन सकते थे और नमाज पढ़ सकते थे। तो मुझे कुछ नई चीज़ नहीं मिली, लेकिन वो माहौल के लिए अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दान देना पड़ेगा कि वो मुसलमानों ने ऐसे माहौल में ऐसे स्कूल कायम किए जिनका मेन मकसद था इस्लामिक माहौल। तो मैं ऐसे स्कूल को कहने लगा मुस्लिम मैनेज स्कूल, इस्लामिक स्कूल नहीं। तो मेरी टर्मोलॉजी में मैंने कहने लगा कि ऐसे स्कूल है मुस्लिम मैनेज स्कूल, जो स्कूल मुस्लिम लोग मैनेज करते, लेकिन इस्लामिक स्कूल में उसे कहता हूं जिस स्कूल में तालीम दोनों जहां की हो, इस दुनिया की और आखिरत की। इन स्कूलों में जब हमने इन स्कूलों का सफर किया, हमें पता चला कि इन स्कूलों में हफ्ते में 3 बार इस्लामिक सब्जेक्ट्स थे, 3 पीरियड सिर्फ इस्लामिक सब्जेक्ट के, कुछ स्कूलों में 5, अक्सर स्कूलों में मैक्सिमम 1 पीरियड दिन में। एक स्कूल थी शिकागो में जो सबसे बेहतरीन थी उस वक्त, जहां दिन में 2 पीरियड इस्लामियात के थे, माशाल्लाह 2 पीरियड। और इन स्कूलों में अरबी जबान थी, लेकिन जब हम गुफ्तगू करते थे बच्चों से, अरबी में 1 ग्रेड मिले, लेकिन सिर्फ शोशो बहुत कम जानते थे। खुशी हुई कि ऐसे बिगड़े हुए माहौल में ऐसे स्कूल कायम हुए, मैंने अल्लाह से इनके लिए दुआ की। लेकिन मेरे जहन में जो था, ऐसा स्कूल कायम करे जिसमें तालीम दोनों जहां के लिए हो। फिर जब अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें बच्चे दी, 3, एक लड़का और 2 लड़की, जब वक्त आया उनका एडमिशन का, तो हम समझते थे कि हम में वो कुव्वत ही नहीं कि हम स्कूल कायम कर सके, हम तो एडुकेशनिस्ट नहीं है। मेरी बीवी, मेरी अहलिया अल्हम्दुलिल्लाह वो टीचर थी, लेकिन मैं तो एडुकेशन में जानता ही नहीं था। तो हमने सोचा कि हम हमारे बच्चे को एक अच्छी स्कूल में तालीम देंगे, अंग्रेजी मीडियम की, उम्दा से उम्दा तालीम, और घर पे हम अच्छे आलिम रखेंगे। लेकिन फिर मैं और मेरी अहलिया सोचने लगे कि हम कितने सेल्फिश है, खुदगर्ज है, कि सिर्फ हम हमारे बच्चों के बारे में सोच रहे, क्यों ना हम एक स्कूल कायम करें सारे बच्चों के लिए, नहीं तो नहीं कम से कम कुछ बच्चे इसका फायदा उठा सके। और जब मैंने गुफ्तगू की, डिस्कशन किया कई उलमा से, बड़े बड़े मदरसों के, मैंने मेरी ख्वाहिश इजहार की नदवा के उलमा से, अजहर के उलमा से, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ मलेशिया के उलमा से, मदीना के उलमा से, उम्मुल कुरा मक्का के उलमा से, अक्सर उलमा ने कहा
लाकिर भाई ये मुमकिन ही नहीं है। दीनी तालीम और असरी तालीम दोनों में अच्छा मयार मुमकिन ही नहीं है। कई लोगों ने कोशिश किया, भूल जाओ मुमकिन ही नहीं है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये नहीं समझता हूं कि ये उलमा गलत थे, लेकिन बहुत अफसोस हुआ। एक शख्स था जिसका नाम है डॉक्टर फाव अब्दरहीम, जो मदीना के लुगा डिपार्टमेंट अरबी डिपार्टमेंट के हेड थे। उन्होंने कहा कि नामुमकिन नहीं है लेकिन बहुत मुश्किल है। अगर अल्लाह की मदद है और सही जिद्दोजहद से कोशिश की जाए तो नामुमकिन नहीं है लेकिन बहुत मुश्किल है। उससे हिम्मत मिली और तकरीबन 10.5 साल पहले हमने सोचा कि बंबई शहर में एक स्कूल कायम करें। तो मैंने मेरे दोस्तों से करीबों से फ़ोन पे, चलो स्कूल कायम करें इस्लामिक। सिर्फ 3 या 4 हफ्ते बाकी थे एकेडमिक ईयर शुरू होने के, अप्रैल के आखिरी हफ्ते या मई के पहले हफ्ते में मैंने चंद दोस्तों को फ़ोन किया, शुरू करें शुरू करें। जहाँ सारे स्कूलों में एडमिशन ख़त्म हो चुकी थी, हमने पैम्फलेट शाया किया कि हम इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल कायम कर रहे हैं। अल्लाह की मदद थी अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, 10.5 साल पहले हमने इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल कायम किया। और पहले साल सिर्फ 4 क्लासेस थे, नर्सरी, जूनियर के जी, सीनियर के जी और फर्स्ट स्टैंडर्ड। और मेरा नज़रिया हमेशा था कि जो भी काम करो एक यूनिक काम करो, यूनिक मतलब हटके अलहदा या दुनिया में बेहतरीन काम। मेरी हमेशा ख्वाहिश थी और मेरा नज़रिया यही था कि 2 किस्म के काम करो, ऐसे काम करो जो दुनिया में सबसे बेहतरीन हो और ऐसे काम करो जो हटके है। ये कहना ज़रूरी नहीं कि ये दोनों काम कुरान और हदीस की रोशनी में सही होना चाहिए, लेकिन ऐसे काम करो जो दुनिया में सबसे बेहतरीन हो या हटके यूनिक। जो काम सब लोग कर रहे हैं वही मयार पे, आम मयार पे मैं भी करूं तो कुछ मज़ा नहीं। उसी नज़रिए से 20 साल पहले 1991 में हमने कायम किया इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन, एक ऐसा इदारा जो हटके है इस्लाम और दीगर मज़ाहब में, ना ही ईसाइत और इस्लाम के बारे में लेकिन दीगर मज़ाहब के बारे में ऐसा इदारा शुरू किया। आज अल्लाह के फजल से हटके था, आज अल्लाह ने ऐसे मयार पे पहुँचाया हमें अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इसी नीयत से 10.5 साल पहले हमने कायम किया इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल और हमने चाहा, इट वाज अ पायलट प्रोजेक्ट, कि ये प्रोजेक्ट एक पायलट प्रोजेक्ट है। पायलट बोलते ना सैंपल, और सैंपल के लिए इंसान जिद्दोजहद करता है क्या ये सैंपल सबसे बेहतरीन हो। और हमने सोचा ऐसा स्कूल कायम करे जिसमें दीन और दुनिया की तालीम दोनों हो, लेकिन दोनों उम्दा हो। मेरी ख्वाहिश थी कि हमारा बच्चा जब 10वीं और 12वीं से फारिग हो तो कम से कम एक आम आलिम जो मदरसे से फारिग होता है कम से कम उतना इल्म तो उसके पास हो, ये मेरी दुआ थी। और असरी तालीम में इंटरनेशनल लेवल पे उसका मयार हो, इस नियत से शुरू की और हम सर्वे करने लगे कि बाकी स्कूल का मयार क्या है, स्टैटिस्टिक्स क्या है, और कोशिश करने लगे कि हम इन बाकी स्कूलों से बेहतर बने। तो पहले हमने तहकीक की कि आम स्कूलों में टीचर स्टूडेंट रेशो क्या है, तो पता चला कि बम्बई शहर में जो एक तालीम याफ्ता शहर है, आम स्कूलों में हर क्लास में तकरीबन 40 से 50 बच्चे होते हैं एक अच्छे मयार के स्कूल में। बाकी स्कूलों में 60 बच्चे 70 बच्चे, अच्छे मयार के स्कूल में 40 से 50 बच्चे और 2 क्लास में 3 टीचर होते, तो तकरीबन अच्छे स्कूलों में हर 30 से 35 बच्चे के पीछे एक टीचर है, एक मुदर्रिस है। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड कहती है कि हर 20 बच्चे पे एक टीचर होना चाहिए। जो प्राइवेट स्कूल्स है यूके, यूएसए, कनाडा में, उनका स्टैटिस्टिक्स है हर 10 से 12 बच्चों के पीछे एक टीचर होना चाहिए। तो मैंने कहा कि हम स्कूल कायम करेंगे हर
पांच बच्चे पे एक टीचर। अगर दुनिया का ऊंचा मयार 10 से 12 है, हम शुरू करेंगे हर पांच बच्चे पे एक टीचर, चाहे कितना भी खर्चा हो। और शुरू किया हमने स्कूल, आम जो स्कूल हमारी है, नर्सरी शुरू होती है 8 बजे से लेकर 11:30 तक, जूनियर के जी 8 बजे से लेकर 1:20 तक, सीनियर के जी 8 बजे से 3:40 तक, और एक स्टैंडर्ड के बाद, पहली स्टैंडर्ड के बाद से लेकर 11वीं 12वीं तक 8 बजे सुबह से लेकर 4:30 बजे तक। आम स्कूलों से 2 घंटे ज़्यादा है, क्योंकि हम तालीम दोनों जहाँ की दे रहे हैं। लेकिन ये जो 2 घंटे ज़्यादा है क्यों, क्योंकि हम स्कूल में नमाज़ पढ़ाते हैं, स्कूल के अंदर ब्रेक होता है, मिड डे मील होता है, लंच होता है। ये 8 से 4:30 बजे तक हमारे स्कूल में 12 पीरियड है, 12 घंटियाँ हैं। एक पीरियड 35 मिनट का होता है, और 12 पीरियड में से 2 पीरियड आमतौर पे हर रोज़ होता है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, मार्शल आर्ट्स, टेक्वांडो, कराटे, स्विमिंग, कंप्यूटर्स। तो 12 पीरियड में से तकरीबन 2 पीरियड हर रोज होती है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, मींस जो मेन तालीम के अलावा। और हमारे स्कूल में फर्स्ट स्टैंडर्ड से हम मार्शल आर्ट सिखाते हैं, कराटे, टेक्वांडो। जब बच्चा 5वीं में पहुंचता है, लाजिम है कि उसे ब्लैक बेल्ट बनना चाहिए 5वीं या 6वीं में। एकदम ही कमजोर है तो 6वीं में ब्लैक बेल्ट बनेगा, लेकिन ब्लैक बेल्ट बनना फर्ज है। आज हमारे स्कूल में 100 से ज्यादा ब्लैक बेल्ट है, 50 से ज्यादा लड़कियां और 50 से ज्यादा लड़के ब्लैक बेल्ट। मैं नहीं जानता हूं पूरे हिंदुस्तान में कोई भी स्कूल में जिससे 100 से ज्यादा ब्लैक बेल्ट है। ब्लैक बेल्ट मतलब आप जानते ना मार्शल आर्ट्स में, व्हाइट बेल्ट, येलो बेल्ट, ब्लू बेल्ट, ग्रीन, ब्राउन, ब्लैक। ब्लैक सबसे ऊंचा है, 6th स्टैंडर्ड के अंदर ही बच्चे बनते हैं ब्लैक बेल्ट। स्विमिंग 1st स्टैंडर्ड से कंपलसरी है, तैरना भी सुन्नत है। कंप्यूटर्स जो बाकी 10 पीरियड है, ये 10 पीरियड में से सीनियर केजी में तकरीबन 5.5 पीरियड अरबी जबान के लिए। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे 2 जबानों में महारत पाए, इंग्लिश और अरबी। बच्चे जब दाखिला लेते नर्सरी में, जब सीखते हैं ए फॉर अल्लाह, बी फॉर बिस्मिल्लाह, साथ साथ सीखते मिन अलिफ असदुन, मिन बा बैतुन, मिन ता तुफाहुन, अरबी जबान 3rd साल से सीखते हैं, और बढ़ते बढ़ते अरबी पे महारत होती है। सीनियर केजी में 11 पीरियड होते हैं, 11 पीरियड में से 1 पीरियड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, बाकी 10 पीरियड में से 5.5 पीरियड अरबी जबान के लिए हर रोज, 4 पीरियड तकरीबन हिफ्ज के लिए और 1.5 पीरियड अरबी पे। बाद में 1st स्टैंडर्ड से लेकर 3री तक के तकरीबन 4.5 पीरियड अरबी जबान में, 5.5 अंग्रेजी जबान में, फिर 4थी से 8वीं तक के तकरीबन 3.5 पीरियड अरबी में और 6.5 पीरियड अंग्रेजी में, और 8वीं 9वीं 10वीं में सिर्फ 3 पीरियड अरबी में और बाकी के 8 पीरियड अंग्रेजी जबान में। और अंग्रेजी जबान में से 1.5 पीरियड हर रोज़ होता है इंग्लिश में इस्लामिक स्टडीज़, ताकि वो गैरों में दावत कर सके। अने आम क्लास के अंदर तकरीबन 50% अरबी होता है, 50% अंग्रेज़ी। ये 50% अंग्रेज़ी में 20 से 25% होता है अंग्रेज़ी में इस्लामिक स्टडीज़। और जब हम सिर्फ 3 पीरियड हफ्ते में अरबी सिखाएंगे, तो वो तालिबे इल्म को अरबी पे महारत कैसे होंगी। इसीलिए हम अरबी ज़बान में हदीस सिखाते, अरबी ज़बान में तफसीर कराते। नहीं तो आम तौर पे आप हिंदुस्तान में तफसीर जो होती है कुरान की वो उर्दू में होती है, अमेरिका इंग्लैंड में जाएंगे तफसीर होती है अंग्रेज़ी में, हमारे वहाँ तफसीर होती है अरबी में, हदीस होती है अरबी में, तो हदीस सिखाते अरबी में। इतने अरबी पीरियड है ताकि उसे अरबी पे महारत हो। हमें अंग्रेज़ी पे महारत कैसे होती है, सिर्फ अंग्रेज़ी क्लासेस से नहीं, हम ज्योग्राफी भी अंग्रेज़ी में पढ़ते, हिस्ट्री भी अंग्रेज़ी में पढ़ते, मैथ्स भी अंग्रेज़ी में पढ़ते और साइंस भी अंग्रेज़ी में पढ़ते।
तो इस स्कूल में दो जबानों पे अहम दिया जाता है, अंग्रेजी और अरबी। उसके साथ साथ हम और तीन जबान सिखाते हैं, हिंदी, उर्दू और मराठी। हिंदी और उर्दू पहली से सातवीं तक के, उर्दू क्योंकि अक्सर मुसलमान इस देश में उर्दू बात करते, और हिंदी जबान क्योंकि ये हिंदुस्तान की नेशनल लैंग्वेज है, और मराठी क्योंकि स्टेट की जबान है। तो हम बच्चों को पांच जबान सिखाते हैं। मराठी होती है पहली से लेके आठवीं तक के, लेकिन महारत है अंग्रेजी और अरबी में। तो बच्चा जब नर्सरी में जाता है अरबी जबान सीखता है, जब वो तीसरी चौथी पांचवीं में पहुँचता है वो कुरान समझने लगता है, जब नौवीं दसवीं तक पहुँचता है वो कुरान मजीद का तर्जुमा कर सकता है। तकरीबन 80-90% तक अक्सर हमारे तालिबे इल्म जो नौवीं और दसवीं में हैं वो कुरान मजीद का तर्जुमा कर सकते हैं अंग्रेजी में। हम कुरान पढ़ने शुरू करते हैं नर्सरी से, अक्सर कुरान जूनियर केजी से, और सीनियर केजी से शुरू होता है तिलावत कुरान नाजरा, कुछ हिफ्ज़ भी करते हैं। और फिर हम चंद बच्चों को चुनते हैं, तकरीबन 1/3 एक तिहाई हिस्सा 1/3 बच्चों को हम चुनते हैं हिफ्ज़ के लिए, और कहते हैं कि आप 1.25 घंटा स्कूल के पहले आओ। 8 बजे आने के बजाय आप 6:40 पर आओ, 6:40 पर आओ, ताकि आप 1.25 घंटा रोज हिफ्ज़ कर सके। तो पहली स्टैंडर्ड से हम एक तिहाई बच्चे 1/3 बच्चे को चुनते हैं और 1.25 घंटा पहले बुलाते हैं, और इस 1.25 घंटे में वो हिफ्ज़ करते हैं हर रोज सिर्फ 5 लाइन। 5 लाइन वो पढ़ते हैं और पुख्तगी से याद करते हैं, और फिर जो 5 लाइन कल याद किए थे उसका मुराजा करते हैं, और फिर 1 या 2 पेज दो चंद हफ्ते या चंद महीने पहले याद किए थे। तो हर रोज वो 5 नई लाइन याद करते हैं। एक कुरान के पेज में हिस्स के कुरान में 15 लाइन होते हैं, तो 3 दिन में 1 पेज याद करते हैं। हमारे स्कूल की 2 दिन छुट्टियां होती हैं, जुमा और इतवार। लोग कहते हैं ये अजीब है, अक्सर स्कूल को शनिचर इतवार को छुट्टी रहती है, ये जुमा किधर बीच में आ गया? जुमा क्योंकि इस्लामिक दिन है, हम चाहते इस्लामिक स्कूल में हमारे अल्लाह के रसूल फरमाते ये हमारे हफ्ते की ईद है। लेकिन पहले कई वालदेन ने एतराज़ किया ये अजीब है, लेकिन फिर हमें पता चला कि बहुत से फ़ायदे हैं। बच्चा जब छुट्टी के बाद स्कूल आता है तो उसका जहन ताज़ा होता है, तो शनिचर इतवार को छुट्टी के बाद मंडे को जहन ताज़ा होता है। हमारे वहाँ जहन हफ्ते में 2 बार ताज़ा होता है, शनिचर को और पीर को, 2 बार। जो लोग हिस के लिए चुने जाते उन्हें इतवार को 8 बजे से लेके 1 बजे ज़्यादा आने पड़ता है। इस तरीके से हर साल वो 4 जुज याद करते हैं, 4 जुज। और 2 साल जब हमें महीने की छुट्टी रहती मई में, वो और 4 जुज याद करते। इस तरीके से 5वीं में दाखिल होने के पहले जो बच्चे हिस के लिए चुने गए थे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो हाफिज़ कुरान बनते हैं 5वीं में दाखिल होने के पहले। कुछ बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह 4थी में हो जाते, कुछ बच्चे 6थी में, बट अक्सर बच्चे 5वीं में दाखिल होने के पहले हाफिज़ कुरान बन जाते। उसके बाद उनका मुराजा शुरू होता है, मुराजा मतलब रिविजन। तरावी में हर रमज़ान हमारे स्कूल में कई जमातें बनती है, हर जमात में 4 बच्चे या 2 बच्चे कुरान की तिलावत करते। जो हिज मुकम्मल कर चुके तो तकरीबन 20 जमातें बनती है हमारे स्कूल में, 20 जमातें। तो 20 जमात मतलब 80 बच्चे कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तरावी में। और हमारे लड़कियां ख्वातीन की इमामत करती है, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उनकी आवाज़, उनकी किरात, उनकी दुआ
से वालदा इतना खुश होती है और वालिद भी बच्चों की किरा सुन के दुआ सुन के इतने खुश होते, शायद उनकी दुआ का नतीजा है कि अल्लाह ताला हम पे मेहरबानी फरमा रहा है। इसके साथ साथ अरबी ज़बान के साथ साथ हिस के साथ साथ हम अरबी ज़बान में हदीस फ़िक्र तौहीद सिखाते हैं, और इसके साथ साथ जैसे मैंने कहा कि हफ्ते में तकरीबन 7 से 8 पीरियड रोज़ डेढ़ दिन हम इस्लामिक स्टडीज़ इन इंग्लिश पढ़ाते हैं ताकि हमारा बच्चा गैरों से बात कर सके अंग्रेज़ी में। और जब स्कूल कायम की थी हमने, मैंने कहा था कि इंशाअल्लाह हमारे स्कूल के हर एक बच्चे को कम से कम जो मुझे माहौल मिला था मेरे बचपन में, जो माहौल मिला था इस्लामिक माहौल या तालीम का माहौल, कम से कम 100 गुना ज़्यादा हर बच्चों को दूं। ये नियत से मैंने स्कूल कायम की 10.5 साल पहले, और अल्लाह की मदद से आज मैं कह सकता हूँ कि हर बच्चा, हमारा सबसे नीचे दर्जे का बच्चा, इंशाअल्लाह जो मुझे तालीम मिली मेरे बचपन में मेरे स्कूल में इस्लाम की और इल्म की दुनियावी तालीम, उससे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हमारे स्कूल में 100 गुना ज़्यादा माहौल हमारे बच्चों को मिल रहा है। हमारे स्कूल का मयार ये नहीं कि हर बच्चा जाकिर जैसा बने, हमारे स्कूल के सबसे नीचे दर्जे का मयार है कि कम से कम अगर आप पास फेल मतलब जस्ट पास फेल हो तो भी जाकिर से अच्छे बनो, जाकिर मयार नहीं है। ये नियत से अल्लाह की मदद से हमने स्कूल कायम किया, और साथ साथ असरी तालीम, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हमारे स्कूल में हम अंग्रेज़ी में वॉइस एंड एक्सेंट की ट्रेनिंग देते हैं। हमारे टीचर, जैसा मैंने कहा, हमारे टीचर को भी हफ्ते में 5 बार नहीं आने पड़ते, हफ्ते में 6 बार आने पड़ता है, 5 बार बच्चों को पढ़ाने के लिए, हफ्ते में 1 बार खुद सीखने के लिए दीन के बारे में और नई टेक्नोलॉजी के बारे में। तो हफ्ते में सिर्फ 1 छुट्टी होती उन्हें, खवातीन टीचर को संडे इतवार को और जेंट्स टीचर को होती जुम्मा को। ये 1 दिन जो छुट्टी के दिन टीचर आते हैं उसमें हम ट्रेनिंग देते हैं दीन के अलावा बाकी टेक्नोलॉजी की। हम टीचर्स को ट्रेनिंग देते हैं इंटरनेशनल वॉइस एंड एक्सेंट, तो बेहतरीन से बेहतरीन गैर मुस्लिम टीचर आते हैं, हमारे मुस्लिम टीचर को सिखाते हैं वॉइस एंड एक्सेंट। वी पे देम थ्रू द नोजेस। हम ये ट्रेनर्स को उम्दा से उम्दा तनख्वाह देते हैं, और ये ट्रेनर्स हमारे टीचरों को वॉइस एंड एक्सेंट सिखाते हैं, ये टीचर हमारे बच्चों को सिखाते हैं। हमारे बच्चे जब बाहर निकलते हैं, लिबास रहता है इस्लामिक, टोपी, स्पेशल यू नो बैलेंस बिटवीन कुर्ता पजामा एंड मॉडर्न, ठकनों के ऊपर, और हमारे स्कूल में महीने में 1 बार एक्सकर्शन, एजुकेशनल एक्सकर्शन कंपलसरी। जब बाहर निकलते हैं और गैर मुसलमान से बात करते, वो इतने खुश होते कि कौन से स्कूल से आए, जब बोलते इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल, वो सोच में पड़ते कौन सी मुस्लिम स्कूल है, जब बच्चे इतनी उम्दा अंग्रेजी से बात कर रहे हैं। हम हमारे बच्चों को सिखाते किस तरीके से गैर मुसलमान से बात करें, हम हमारे बच्चों को पब्लिक स्पीकिंग सिखाते हैं, जूनियर केजी से शुरू करते हैं इंग्लिश पब्लिक स्पीकिंग, और फर्स्ट स्टैंडर्ड से शुरू करते हैं अरबिक पब्लिक स्पीकिंग। आज की साइंटिफिक रिसर्च ये कहती है कि जब एक शख्स स्टेज पे पब्लिक में तकरीर कर रहा है, उसके तकरीर का जो मैटर है, जो वो कहता है तकरीर में, उसका मैटर का परसेंटेज सिर्फ 7% है। अगर वेटेज है जो वो कह रहा है तकरीर में, उसका परसेंटेज है 7%। 93% 93% इज प्रेजेंटेशन स्किल्स, किस तरीके से कह रहा है,
किस तरीके से अपनी आवाज को मॉड्यूलेट कर रहा है, ऊंचा कर रहा है, नीचा कर रहा है, कितना दूर उसका मुंह है माइक्रोफोन से, किस तरीके से हाथ से बात कर रहा है, किस तरीके से आंखों से बात कर रहा है, आई टू आई कॉन्टैक्ट, जेस्चर्स। आज की रिसर्च कहती है कि जब इंसान स्टेज पे पब्लिक में तकरीर कर रहा है, 93% इज प्रेजेंटेशन स्किल्स। हम बच्चों को जूनियर केजी से 4 साल की उम्र से सिखाते किस तरीके से माइक्रोफोन हैंडल करना, हर हफ्ते में एक बार सिखाते, फर्स्ट स्टैंडर्ड से अरबी में, अरबी इंग्लिश में दोनों। और आप कई लोगों ने देखा होगा कि इसका नतीजा ये है कि जब हमने एनुअल डे किया, एनुअल डे जो फंक्शन होता है, हमारे बच्चों ने जिस तरीके से परफॉर्म किया, अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, 5 घंटे तक इसमें एक भी टीचर ने एक लफ्ज नहीं कहा, सब बच्चों ने परफॉर्म किया, कंपेयरिंग किया अंग्रेजी में और अरबी में, और कुछ स्किट थे जिसमें हमारे बच्चे 5ों ज़बान में बात कर रहे थे, अंग्रेजी, अरबी, हिंदी, उर्दू और मराठी। और अल्हम्दुलिल्लाह ये एनुअल डे जब हम पीस टीवी पे दिखाने लगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास सैकड़ों एप्लीकेशन आने लगी दुनिया भर से, क्या ऐसी स्कूल हमारे वहां कायम करो, यूके से, यूएसए से, सऊदी से, यूए से, यमन से, पाकिस्तान से, किधर भी जो भी मुल्क का नाम लो, वहां से हमें रिक्वेस्ट आने लगे कि ऐसी स्कूल हमारे वहां भी कायम करो। नियत थी क्या एक ही स्कूल कायम करे। और जब हम इस्लामिक तालीम के अलावा जब असरी तालीम सिखाते बच्चों को, तो असरी तालीम में तकरीबन 20% इस्लाम मौजूद होता है। मिसाल के तौर पे जब हम साइंस सिखाते हमारे बच्चों को, हाउ वॉज दिस यूनिवर्स क्रिएटेड, ये कायनात वजूद में कैसी आई, तो पता लगता है कि साइंटिस्ट ने सबसे पहले कहा सन 1970 में कायनात कैसी आई, और साइंटिस्ट कहते बिग बैंग के जरिए, एक बड़े धमाके के जरिए, पहले हमारी कायनात एक नेब्यूला थी, जुड़ी हुई थी, एक धमाका हुआ और फिर वजूद में आए स्टार्स, प्लैनेट्स, सन, मून, द अर्थ ऑन विच वी लिव। हम सिखाते कि ये साइंटिस्ट को पता चला तकरीबन 40 साल पहले, लेकिन 1400 साल पहले अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह अंबिया में, सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30 में, अवलम जरल लजीना कफरू, क्या वो काफिर नहीं देखते, अन्न समावाति वल अर्द कान दरत कन फतकना हुमा, कि हमारी कायनात या आसमान और जमीन जुड़े हुए थे और हमने इन्हें अलहदा किया। ये जो बिग बैंग आज की साइंस कहती है वो कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा गया है कि हमारी जमीन और आसमान, हमारी कायनात एक थे और फिर अल्लाह ने इन्हें जुदा किया। तो हमारे बच्चे को हम ये दिखाते हैं कि आज की साइंस को 40 साल पहले जो जानकारी हासिल की, अल्लाह ताला कुरान मजीद में 1400 साल पहले कहते हैं। हम सिखाते बच्चों को जो वाटर साइकिल बर्नार्ड पैलेसी ने हमें सबसे पहली बार समझाया सन 1580 में, कि ये वाटर इवेपोरेट होता है नदी दरिया से, फिर भाप बन के जाता है, बादल बनता है, बादल फिर अंदरूनी हिस्से में जाते हैं, फिर बारिश बहती है, फिर से ये पानी बहता है दरिया में और ओशन में। ये चीज जो बर्नार्ड पैलेसी ने तकरीबन 430 साल पहले हमें कहा है, वो कुरान मजीद में इसका जिक्र है 1400 साल पहले कई आयतों में, सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 आयत नंबर 21, सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 24, सूरह हिजर सूरह नंबर 15 आयत नंबर 22, सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23 आयत नंबर 18, सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 43, सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 48, कई जगह पे अल्लाह ताला वाटर साइकिल का जिक्र करते, किस तरीके से पानी भाप बन के दरिया से ऊपर जाता है, बादल बनता है, बादल जुड़ते हैं, फिर अंदरूनी हिस्से में जाते हैं, फिर बारिश बहती है और फिर से ये वाटर साइकिल कंप्लीट होता है। तो हमारे बच्चे
खुश होते हैं कि हमारा दीन जो हमें 1400 साल पहले कहा, आज की तालीम हमें 200 साल पहले 300 साल पहले कह रही है। इसी तरीके से हम उन्हें इल्म देते हैं जो आज की साइंस और टेक्नोलॉजी हमें कहती है 50 साल पहले, 100 साल पहले, 200 साल पहले, 300 साल पहले, 400 साल पहले। कुरान मजीद में हमारे दीन ने 1400 साल पहले कहा है। ऐसे कई मिसाल है। जो चांद की रोशनी है खुद की रोशनी नहीं है, सूरज से ली हुई रोशनी है। सूरह फुरकान सूरह में 25 आयत नंबर 61 में कुरान मजीद में कहा गया है कि एक दिन ये सूरज खत्म हो जाएगा। सूरह यासीन सूरह नंबर 36 आयत नंबर 38 में जो आज साइंस कह रही है, आज साइंस कहती है कि यूनिवर्स कायनात एक्सपैंड हो रही है, जो कुरान में इसका जिक्र है सूरह दारियात में सूरह नंबर 51 आयत नंबर 56 में कुरान में जिक्र आता है अबाउट ओशनोलॉजी कि किस तरीके से दो किस्म के पानी हैं, एक खारा पानी एक मीठा पानी, और इसके दरमियान एक बरज़ख है जो साइंस ने आज तस्लीम किया है। कुरान मजीद कहते हैं सूरह फुरकान में सूरह नंबर 25 आयत नंबर 53 में कुरान मजीद में जिक्र आता है फिजिक्स का, एटमिज्म का। कुरान में जिक्र आता है बायोलॉजी का कि हर जानदार चीज़ पानी से बनी है। सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30 जो आज साइंस तस्लीम करती है। कुरान मजीद में कहा गया कि पेड़ पौधे में भी जिन्स है, मर्द और औरत के, जो हमें आज पता लगा। कुरान में जिक्र आता है जेनेटिक्स के बारे में, कुरान में जिक्र आता है एम्ब्रियोलॉजी के बारे में, कुरान में जिक्र आता है जियोलॉजी के बारे में। तो हमारे बच्चे जब ये इल्म हासिल करते हैं और पता चलता है कि हमारा दीन हमारा मज़हब कई चीज़ें इसमें से 1400 साल पहले कह चुका है, तो उस तालिब को फ़ख्र होता है अपने आप को मुसलमान कहने का। अक्सर आज की तारीख में हम मुसलमान अपने आप को मुसलमान कहने के लिए डरते हैं, घबराते हैं। हम ये लोग को नहीं बताना चाहते कि हम मुसलमान हैं, लेकिन जब मुसलमान को ये पता चलता है कि हमारा दीन कितना पुख्ता है, कितना महान है, टेक्नोलॉजी में कितना आगे है, उसे फ़ख्र होता है अपने आप को मुस्लिम कहना। तो इस नियत से अल्हम्दुलिल्लाह 10.5 साल पहले हमने स्कूल कायम की। स्कूल कायम करने के बाद दीनी तालीम तो लोग को पता चल गई कि माशाल्लाह हमारे बच्चे जब अरबी में गुफ्तगू करते हैं तो कई बार जब अरब आते हैं वो उनकी लुगा जो होती है वो फुसा नहीं होती, वो आम होती है। तो हम उन्हें कहते हैं कि फुसा में बात करो तो हमारे बच्चे आपसे गुफ्तगू कर सकेंगे। वो ताजुब करते हैं कि ये बच्चे लुगा फुसा बात कर रहे। और जब चंद साल पहले जब हमारा पहले ग्रुप बच्चों का हाफिज बना, हमने उन्हें लेके गए थे हज के लिए मक्का में, और जब मक्का में हमारे बच्चों ने जो हमारा साथ दिया, क्योंकि हमें तो अरबी नहीं पता, और हमने बच्चों के साथ साथ उनके वालदेन को भी लिखे गए, जो बच्चे हाफिज बने हमने कॉम्प्लीमेंट्री हमारे स्कूल की तरफ से बच्चों को जो हाफिज थे और उनके वालदेन को हज के लिए ले गए। वहाँ जो पता चला, हमारे बच्चे छोटे छोटे बच्चे 10 साल के 11 साल के 15 साल के जिस तरीके से गुफ्तगू करने लगे, लोग को यकीन नहीं हो रहा था क्या ये हिंदी बच्चे हैं। हिंदी हिंदी अरब हिंदुस्तान को कहते हिंदी, वो ताजुब करने लगे कि ये हिंदुस्तानी हो ही नहीं सकते। हमारे बच्चों को अरबी क्लास में फ़र्ज़ है कि वो अरबी में बात करे, झगड़ा भी करे तो अरबी में करे। जो इंसान जिस जबान में झगड़ा कर सकता है मतलब वो जबान पे महारत है। आप मुझे बोलेंगे फ्रेंच में झगड़ा करो नहीं, जिस जबान में तकरीर कर सकता है उस जबान में महारत रखता है। कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि मैं उर्दू जबान पे महारत नहीं रखता हूँ, फिर भी आपकी मोहब्बत ने मुझे मजबूर किया उर्दू जबान में तकरीर करने के लिए। हमारे बच्चे माशाल्लाह अरबी और अंग्रेज़ी में तकरीर करते हैं। हमने जो स्कूल कायम किया दीनी एतबार से तो माशाल्लाह कई लोग खुश हो गए, लेकिन साथ साथ जो असरी तालीम वो हासिल कर रहे हैं वो कोई हिंदुस्तानी तालीम नहीं है,
वो इस्लामिक तालीम नहीं है, मुसलमान की नहीं है, वो है यूके की। हमारा सिलेबस है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का, IGCSE कैम्ब्रिज। कल कोई ये नहीं कह सकता है ओ ये बच्चे जो है ना असली तालीम हासिल के इंडिया से, हिंदुस्तान से, हिंदुस्तान को नीचा देखा जाता है, ओ ये मुसलमान स्कूल से, इंटरनेशनल सिलेबस, कैम्ब्रिज बोर्ड एग्जाम लेते हैं यूके वाले लोग, मगरबी लोग। तो वो तालीम को यहां लेके आए, और साथ साथ आखिरत की तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम इंटरनेशनल मेयार की है। सिर्फ स्कूल का नाम इंटरनेशनल नहीं है, तालीम भी इंटरनेशनल है। और मेरी ख्वाहिश थी कि हमारे बच्चे इस बोर्ड एग्जाम में भी अच्छा करें। तो हमने फिर से तहकीक की कि हिंदुस्तान में सबसे बेस्ट ट्रेनर्स कौन है। तहकीक करने के बाद पता चला कि एक मुंबई शहर में एक इदारा था जो सबसे बेहतरीन ट्रेनिंग में है। हमने उन्हें हायर किया कि हमारे टीचर्स को सिखाओ किस तरीके से इंटरनेशनल एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिलना चाहिए। लोग ने कहा सिर्फ ट्रेनिंग के लिए, सिर्फ टीचर्स के ट्रेनिंग के लिए उनकी फीस थी 42 लाख, 42 लाख रुपया। लोग ने कहा जाकिर पागल है, नहीं मैं चाहता हूं कि हमारे बच्चे सबसे उम्दा तालीम हासिल करें। और हमारे स्कूल की पहली बैच 10 साल बाद यानी 5 महीने पहले जून में इस साल अपियर हुई IGCSE बोर्ड एग्जाम के लिए। और उस वक्त बोर्ड एग्जाम के बाद मेरी खुशनसीबी थी कि मैं मक्का गया और वहाँ अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह दीनी तालीम में तो तूने हमारी लाज रख ली, ये असरी तालीम में जो है यूके बोर्ड की उसमें भी लाज रखना। दुआ की कि हर बच्चा पास हो और अक्सर बच्चों को कम से कम फर्स्ट क्लास मिले, ये मेरी दुआ थी। लेकिन हम हमेशा भूल जाते हैं कि अल्लाह रहमान और रहीम है। और जब भी मैं हमेशा अक्सर कहता हूं कि जब भी अल्लाह से मांगा अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल की। जैसे मैंने कहा था अल्लाह से मैंने मांगा कि मुझे दुनिया में बेहतरीन बीवी दे, अल्लाह ने ऐसी बीवी दी जो वाकई दुनिया में सबसे बेहतरीन है। अगर वो मेरा साथ ना देती तो आज मैं इस मकाम पे नहीं पहुंचता। तो मैंने दुआ की कि बच्चे को अच्छे नंबर से पास कराना, क्योंकि अक्सर स्कूल जब पहली बार इम्तिहान देते हैं IGCSE का तो अच्छे नंबर आना बहुत मुश्किल होता। जब रिजल्ट्स आए हमारे पहले स्कूल के बच्चों के, इस रिजल्ट पे यकीन ही नहीं हो रहा था कि जो लड़की हमारे स्कूल में पहले नंबर पे आई 5 सब्जेक्ट में से उसको 4 सब्जेक्ट में 100 में से 100 मार्क्स मिले। IGCSE इंटरनेशनल बोर्ड, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, यूके बोर्ड, 5 सब्जेक्ट में से 4 सब्जेक्ट में 100% मार्क्स, 100 में से 100। पूरे दुनिया में किसको भी 100 में से 100 के ऊपर तो मिल ही नहीं सकता है। दूसरी लड़की जो हमारे स्कूल में है उसको 5 सब्जेक्ट में से 2 सब्जेक्ट में से 100 में से 100। पहली बच्ची को मिला 98.7% ओवरऑल, राउंड ऑफ करे तो 99%, दूसरी बच्ची को मिला 98% ओवरऑल। आप सोच सकते कि 5 सब्जेक्ट में से 4 सब्जेक्ट में दुनिया में सबसे बेहतरीन मार्क्स, 100 में से 100 मार्क्स। और वो लड़की एक मुस्लिम है, हिजाब करती है, हाफिज कुरान है, अरबी जबान पे महारत रखती है, ब्लैक बेल्ट है, तैरना जानती है। एक हमारे आलिम अब्दुल्लादी उमरी साहब है, शेख अब्दुल्लादी उमरी, वो चंद रोज मुझे कह रहे थे पहले कि यूके गवर्नमेंट को बहुत चोट पहुंचा कि जो शख्स को अपने देश में आने से रोक रहे हैं उसके बच्चे हमारे एग्जाम में 100 में से 100% मार्क्स ले रहे। मुस्लिम लड़की
हिजाब पहन रही है, नमाजी है, अरबी जबान पे महारत, हाफिज कुरान, ब्लैक बेल्ट, तैरना जानती है, नंबर वन। इसीलिए मैं कहता हूं हाज़ा मिन फज़ल रब्बे, ये अल्लाह का फजल है, ये हम इसके हकदार ही नहीं, कितना भी सोचे ये मुमकिन ही नहीं है, ये सिर्फ अल्लाह का फजल है। जैसा अल्लाह ताला फरमाते कुरान मजीद में सूरह अनकबूत में सूरह नंबर 29 आयत नंबर 69 में कि आप अल्लाह के राह में जिहाद करो, अल्लाह आपके रास्ते खोलेगा। हम सिर्फ जिद्दोजहद कर रहे, वरना हमारी हैसियत ही नहीं। और आज माशा अल्लाह जो ख्वाब था मेरा 20 साल पहले, अल्लाह सुबहाना व ताला ने कर दिखाया कि यह मुमकिन है। अगर अल्लाह साथ है तो मुमकिन है, अल्लाह साथ नहीं तो नामुमकिन है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 160 में कि अगर अल्लाह तुम्हारे साथ है तो कोई भी तुम्हें शिकस्त नहीं दे सकेगा, कोई भी आपको हरा नहीं सकेगा। लेकिन अल्लाह अगर आपके साथ नहीं है तो कोई भी आपकी मदद नहीं कर सकेगा। तो ऐ मोमिनो, अल्लाह पर ईमान लाओ। हमारे स्कूल में बच्चे एक क्लास में एवरेज सिर्फ 20 है। जब स्कूल के अखराजात बढ़ने लगे, हम फीस भी बढ़ाने लगे, और जैसे कि मैं कहने लगा कि हमारे मुसलमान भी माशाल्लाह, हम फीस बढ़ाते गए, हमारे मुसलमान फिर भी फीस देने को तैयार हो गए। आज हमारी फीस बंबई शहर में सबसे ज्यादा नहीं है, लेकिन टॉप 10 में तो है। सबसे ज्यादा फीस पूरे हिंदुस्तान में एक स्कूल है जिसका नाम है इको मंडेल, तो बंबई शहर में, जिसकी फीस है नर्सरी में 7 लाख रुपए साल का और 12वीं में 12 लाख रुपए विद एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज तकरीबन 15 लाख सालाना। हमारी फीस इतनी नहीं है, पर फिर भी अखराजात होने की वजह से, क्योंकि हम हमारे टीचरों को अच्छी सैलरी देते। हम ये नहीं कहते अगर अल्लाह के नाम पे काम करने आ रहे तो आप आधी सैलरी में काम करो, नहीं तो वालदेन कहेंगे जाकिर इस्लाम की बात करता है, मजहब की बात करता है, मेरे बच्चे को आधी तनख्वाह देता है। हम कहते हैं अगर दीन के लिए आना चाहते हैं हम आपको 20% ज्यादा देंगे, 25% ज्यादा देंगे, आप मेहनत से काम करो। और अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे टीचर्स इतनी मेहनत से काम करते माशाल्लाह। मैं ये नहीं कहता हूँ कि हर टीचर पैसे के लिए आए, हम उनका ख्याल रखते हैं, लेकिन वो मेहनत करते हैं माशाल्लाह, और उनकी मेहनत का फल है ये, अल्लाह सुभान व तआला की मदद है। और सबसे अहम स्कूल की कामयाबी के लिए है हमारा इंटरव्यू, क्योंकि जब मैं बाकी स्कूल का सफ़र किया, साउथ अफ्रीका में एक बहुत मशहूर स्कूल है, मैं नाम नहीं लूँगा, बहुत बड़ी स्कूल है माशाल्लाह। जब मैं प्रिंसिपल से गुफ्तगू कर रहा था तो प्रिंसिपल कहने लगे कि हम हमारी स्कूल की फीस आम प्राइवेट स्कूल से आधी करते, फिर भी हमारे बच्चे के वालदेन हमें ब्लैकमेल करते। और एक मिसाल दे रहे थे, हमारे स्कूल में बच्चे हिजाब पहनते, लेकिन एक वक्त जब मैं जा रहा था एक 5-स्टार होटल में, मैंने देखा कि हमारे स्कूल की 8वीं और 9वीं की लड़कियां स्कर्ट पहन के डांस क्लब में जा रही है, इस्लामिक स्कूल की। जब वो प्रिंसिपल ने उन लड़कियों के वालदेन को बुलाया तो वालदेन कह रहे अगर आप ज़्यादा बात करेंगे बच्चे को निकाल देंगे। तो पता चलता था कि मैनेजमेंट ये इस्लामिक स्कूल के मजबूर थे, वालदेन उन्हें ब्लैकमेल करते थे। तो हमने कहा हम जब स्कूल कायम करेंगे इंशाल्लाह डिमांड पैदा करेंगे, अगर 10 सीट है तो 100 लोग एप्लीकेशन देना चाहिए, तो हम अच्छे लोग को चुनेंगे। हमारे स्कूल का एक अहम चीज थी इंटरव्यू, हम बच्चों का इंटरव्यू लेते, वालदेन का भी। बच्चे का इंटरव्यू लेते हैं, IQ टेस्टिंग करते हैं, इमोशनल टेस्टिंग करते हैं, मेमोरी टेस्टिंग करते, बट ये नहीं कहते कि हम सिर्फ ज़हीन बच्चे को लेंगे। कई बच्चे जिनका IQ बिलो एवरेज है उनको भी हमने लिया, हम हमारे रिकॉर्ड के लिए उनकी टेस्टिंग करते हैं,
कि बच्चा कितना ज़हीन है, उसकी याददाश्त कितना पुख्ता है। खर्चा करते हज़ारों रुपया टेस्टिंग करने के लिए, फिर हमारे पास रिकॉर्ड रहता है। लेकिन ये नहीं कहते कि सिर्फ हम ज़हीन बच्चों को लेंगे, उसके बाद हम इंटरव्यू लेते वालदेन का, और हमारे कुछ शरायत है एडमिशन के पहले। पहले साल जब मैंने इंटरव्यू लिया, कई माशाल्लाह भीड़ लग गई, लेकिन देखा कि अक्सर वालदा हिजाब नहीं कर रहे थे। तो हमने कहा हम आपको एक महीने का मौका देते हैं, क्या आप हिजाब करो। और माशाल्लाह जितने वालदेन ने एडमिशन लिया वो लोग राजी हो गए कि हम हिजाब करेंगे, और एक महीने के पहले सब लोग हिजाब करने लगे। आज जब वालदेन एडमिशन के लिए आते, वो जानते हैं कि हमारी शर्त है कि वालदा हिजाब करे, तो जिंदगी में अगर कभी भी हिजाब नहीं पहने, इंटरव्यू के टाइम भी तो पहली बार पहन के आते। और क्योंकि हमारी फीस हाई है तो कई करोड़पति आते, हम जब उनसे पूछते कि नमाज कितने बार पढ़ते, तो कहेंगे हाँ मैं नमाज पढ़ता हूँ जुम्मा के जुम्मा। तो मैं उनसे कहता हूँ कि आप अगर जुम्मा के जुम्मा नमाज पढ़ेंगे, अगर आप अपने बच्चे को हमारे स्कूल में डालेंगे, तो हम उन्हें सिखाएंगे कि सही मुस्लिम की हदीस है कि ईमान और कुफ्र के दरमियान है सलाह। ईमान और कुफ्र जानने का फ़र्क है सलाह। अगर आप सलाह नहीं पढ़ेंगे, हो सकता है कि आपके बच्चे जब बड़े होंगे 2-3 साल बाद आपको काफिर कहेंगे, तब क्या करेंगे? नहीं नहीं मैं नमाज पढ़ूंगा, कितने बार? 5 बार। तो लिख के देता मैं 5 बार नमाज पढ़ूंगा। अभी मयार बन गया, अभी एक स्टेटस बन गया है। इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल में एडमिशन मिलना मतलब स्टेटस। 4-4 घंटे इंटरव्यू के लिए बाहर ठहरते। अभी द पेरेंट्स आट ऑफ मर्सी। बाकी स्कूल में 15 साल पहले जब घूमा था, द मैनेजमेंट वॉज एट द मर्सी ऑफ द पेरेंट्स। हमारे वहां माशाल्लाह हम पेरेंट्स को मजबूर करते हैं। किसके लिए? अल्लाह के करीब आने के लिए। जब हमारा मुसलमान लाखों रुपये दे सकता है अपने बच्चे को शिर्क करवाने के लिए, तो हम क्यों नहीं जबरदस्ती कर सकते नमाज पढ़ने के लिए? एडमिशन की कई शरायत है। एक शर्त है कि कम से कम हर रोज आप फैमिली के बीच वालदेन बच्चों के साथ 20 मिनट कम से कम रोज कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़े, चाहे अंग्रेजी में पढ़ो चाहे उर्दू में पढ़ो, जो जबान पे आपको महारत है उस जबान में पढ़ो, फर्ज है। फिर शरायत है, हम ये नहीं देखते कि हम सिर्फ अच्छे खानदान से लोग को उठाते। हम ऐसे एडमिशन दिए वालदेन को जो दोनों वालदेन अंग्रेजी का अलिफ का बाला नहीं जानते, ABC नहीं जानते, लेकिन फिर हमने शर्त लगाई कि वालदा को हमारे अंग्रेजी क्लास अटेंड करने पड़ेगा फ्री में, मुफ्त लेकिन अटेंड करो, हम आपको अंग्रेजी सिखाएंगे। जो वालदेन अंग्रेजी जानते फिर बच्चे को अंग्रेजी सिखाना क्या बड़ी बात है, जो वालदेन अंग्रेजी नहीं जानते उनके बच्चे को अंग्रेजी सिखाना बड़ी बात है, जो वालदेन अरबी नहीं जानते उनके बच्चे को अरबी सिखा रहे तो अंग्रेजी क्यों नहीं सिखा सकेंगे? एक शर्त हमारी है कि केबल टीवी आपके घर में नहीं होना चाहिए। हम इंटरव्यू लेते, आप कितने घंटे देखते? हम टीवी रोज 4 घंटे देखते। अच्छा कौन सा प्रोग्राम देखते? सास भी कभी बहू थी। मैं तो देखता ना इंटरव्यू के जरिए, मुझे सब प्रोग्राम के बारे में मालूम पड़ने लगा। सास भी कभी बहू थी, तू मैं कौन बनेगा करोड़पति, तो इंटरव्यू के जरिए। मैं आमतौर पर टेलीविजन देखता नहीं, लेकिन माशाल्लाह सब पता चल गया। और फिर हमने शर्त लगाई कि घर में केबल टीवी नहीं होना चाहिए। टीवी हराम नहीं है, टीवी पे गलत चीज देखना हराम है। आप टीवी रखिए, DVD के जरिए इस्लामिक तकरीर देखिए। अगर आप टीवी रख के सिर्फ पीस टीवी लगाते तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन पीस टीवी के साथ साथ अगर 100 हराम चैनल आते तो पीस टीवी नहीं होना बेहतर है। आज रिसर्च ये कहता है कि अमेरिका में तकरीबन एवरेज एक बच्चा टीवी के सामने रोज 7 घंटे बैठता है। टीवी करती है बेबी सिटिंग, और वही हाल है हिंदुस्तान में।
स्कूल से ज्यादा वक्त गुजारते टीवी के सामने, वो माँ बाहर जाती है, अच्छा बेटा टीवी देखो, और नहीं मेरा बच्चा सिर्फ कार्टून देखता है। कार्टून, लोग को क्या पता है कि ये कार्टून ही आपको बर्बाद कर रहा है। आपके बच्चे को सिखाता है इश्क लड़ाना बचपन से, टॉम एंड जेरी बचपन से सिखा रहा है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड। कार्टून में क्या गलत है जाकिर भाई, कार्टून ही तो शुरुआत है, लोग समझते कार्टून। अगर दिखाने का तो इस्लामिक कार्टून दिखाओ, कुरान और हदीस की रोशनी में कार्टून दिखाओ। और अक्सर माशाल्लाह फिर चंद महीने बाद में मिलता हूं वालदेन से, कैसा लगा टीवी नहीं है, माशाल्लाह मेरी बीवी मुझे रोज और वक्त देती है, 2 घंटा और देती है, 4 घंटा कम हो गया, टीवी बंद हो गया तो मेरी बीवी मुझे 2 घंटे और देती है। बीवी कहती है शोर मुझे टाइम दे रहा है। सबसे बड़ा फितना आज की तारीख में, सबसे बड़ा शैतान जो घर घर में घुस रहा है वो है सैटेलाइट टेलीविजन चैनल्स। 99% ये चैनल हमें भड़का रही है, न्यूज चैनल। नहीं मैं तो सिर्फ न्यूज देखता हूं, लोग समझते हैं कि ये पिक्चर के चैनल देखना हराम है, न्यूज चैनल हराम है। मेरे नजदीक न्यूज चैनल बाकी चैनलों से और हराम है। क्यों? क्योंकि बाकी चैनल आपको गलत चीजें सिखा रही है, फाहियाशा सिखा रही है, उरियानगी सिखा रही है। न्यूज चैनल आपके ईमान को अटैक कर रहा है। न्यूज चैनल के जरिए हम सुनते कि ये मुसलमान दहशतगर्द है, तो मुसलमान भी कहते हैं, अक्सर मुसलमान दहशतगर्द है, ये मीडिया कह रहा है। और एक शर्त, इंटरनेट। इंटरनेट आपके घर में आम तौर से नहीं होना चाहिए। क्यों? टेक्नोलॉजी है, अगर रहेगा तो देर शुड बी फायरवॉल्स। आज हमारे स्कूल में इंटरनेट है, लेकिन हम हमारे बच्चों की हिफाजत के लिए हमने तहकीक करके फायरवॉल लगाया है। क्यों मैं बोलूंगा, आज का सर्वे यह कहता है कि आम तौर पे 80% आदमी पोर्नोग्राफिक साइट पे जाते हैं, 10 में से 8 आदमी इंटरनेट पे पोर्नोग्राफिक साइट में जाते हैं, औरतें 50 से 55%, आदमी 80%। इसीलिए कई मगरबी ममालिक में आज का सर्वे यह कहता है कि लोग जब अपने काम करने जाते हैं तो अपने काम के दरमियान 30 से 40% आदमी काम के वक्त पोर्नोग्राफिक साइट पे जाते हैं। तो मगरबी मुल्क में क्या हो जाता है, एक अलग रूम बनाया है, कई कंपनियों ने एक अलग रूम लगाया, रिक्रिएशन रूम। अपने जगह पे मत जाओ, रिक्रिएशन रूम में जाओ, फुल लिबर्टी, जो साइड पे जाने का जाओ। आज की सर्वे कहती है कि एक बच्चा सबसे पहली बार पोर्नोग्राफिक साइट पे जाता है एवरेज एट द एज ऑफ 11। 11 साल की उम्र में एक आम इंसान सबसे पहली बार पोर्नोग्राफिक साइट पे जाता है। कई बच्चे जाते 5 साल की उम्र में, 6 साल की उम्र में, 8 साल की उम्र में। आप पूछेंगे कैसा? इसीलिए हमारे स्कूल में हम कहते हैं कि घर में इंटरनेट नहीं होना चाहिए। कई वालदेन कहते इंटरनेट से तालीम बढ़ती है, नॉलेज बढ़ता है, मेरा बच्चा नहीं जा सकता। आज की सर्वे कहती है कि आपका बच्चा जब जाता है, सर्च करता है गूगल पे, डिज्नी सर्च करेगा, हिट लगाएगा पोर्नोग्राफिक साइट के ऊपर, टैग नेम इज डिज्नी, ESPN। वो बच्चा मासूम होता है, जब टाइप करता है कार्टून के लिए, वो पोर्नोग्राफिक साइट में टैग वर्ड इज डिज्नी, ESPN। आप सोच सकते किस तरीके से मासूम बच्चे को अपने साइट पे लेके आने के लिए वो मासूम लफ्ज टाइप करता है और वो जाता है साइट के ऊपर पोर्नोग्राफिक। आज की तहकीक कहती है आम उम्र एक बच्चे की पोर्नोग्राफिक साइट पे जाने के लिए वो है 11। अभी आप सोचिए अगर आपका बच्चा इंटरनेट कई साल से इस्तेमाल कर रहा है, 99% चांस है कि आपका बच्चा भी पोर्नोग्राफिक साइट पे गया होगा।
हमारे स्कूल में इंटरनेट है, लेकिन हमने क्या किया, हमने तहकीक की, रिसर्च किया और फायरवॉल्स लगाए। आम तौर पे आपको मिलता है सॉफ्टवेयर 2,000, 4,000, 5,000 रुपए का, यह सॉफ्टवेयर बकवास है, यह सॉफ्टवेयर इतना बकवास है कि बच्चा भी उसे तोड़ के कोई भी साइट पे जा सकता है। एक स्पेशलाइज हार्डवेयर आते हैं जो लाखों रुपए का होता है। हमारे स्कूल में हार्डवेयर लॉक लगाए गए हैं जिसके अंदर अपडेटिंग होता है, लाखों रुपए का खर्चा है। हम हर महीना फीस देते, हर महीना फीस देते का यह सॉफ्टवेयर अपग्रेड होना चाहिए। हम कोई भी चीज को लॉक कर सकते हैं। अगर हम क्या, हमारे बच्चे कोई भी फिल्मी साइट पे न जाए, सब फिल्मी साइट लॉक, कोई भी फैशन वाले साइट पे न जाए लॉक, कोई भी गाने वाले साइट पे न जाए लॉक। हम सिर्फ वो साइट्स खुली छोड़ते हैं जिससे इल्म मिलता है। तो ये तहकीक करने के बाद मैं नहीं जानता हूं हिंदुस्तान में कितने ऐसे स्कूल है जो लाखों रुपया खर्चा किए सिर्फ हार्डवेयर लॉक पे। मैं जानता हूं कई स्कूल के पास सॉफ्टवेयर लॉक है जो आज के बच्चे तो उसे आराम से उसको बाईपास कर सकते। इसीलिए ये हिफाजत के बाद हम कहते हैं वालदेन को कि अगर आप अपने घर में भी इस्तेमाल करना चाहते हैं विदाउट दिस टाइप ऑफ सिक्योरिटी, अगर ये हिफाजत आपके घर में नहीं है तो आप इंटरनेट पे मत जाइए। वो इल्म नहीं हासिल करो चलेगा, फिर भी आप अच्छे मुसलमान बन सकते। मैं इंटरनेट पे नहीं जाता हूं, लोग जाते मेरे, एक वक्त था मैं जाता था। तो हम इंटरव्यू पे ये शरायत लगते हैं कि ये शरायत पूरी होना जरूरी है। वालदा को हमारे इस्लामिक लेक्चर्स हर हफ्ते एक बार कम से कम अटेंड करना जरूरी है, फर्ज है। वालिद को महीने में दो बार कम से कम, इसके बाद हम एडमिशन देते, क्योंकि हम चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि बच्चे को हम दीनी तालीम दे और वालदेन भटक जाए तो स्कूल पास करने के बाद हमारा बच्चा भी भटक जाएगा। हम बच्चों के साथ साथ वालदेन को भी इस्लाम की तालीम देते, एक पैकेज है, पैकेज। इसीलिए आप देखते कि स्कूल में दाखिला के बाद माशाल्लाह अक्सर वाले दाढ़ी उगाने लगते, कई वाले ठकने के ऊपर पहनने लगते। ठकने के ऊपर पहनना हम नहीं कहते कि फर्ज है, इस्लाम में फर्ज है, लेकिन वालदेन आस्ते आस्ते धीरे धीरे चंद साल में। और आज इस कॉन्फ्रेंस के भी जो वॉलेंटियर्स है, इंजीनियर्स है, डॉक्टर्स है, माशाल्लाह कई पेरेंट्स है। और क्योंकि हमारी फीस हाई है, 25% हमारे स्कूल में स्कॉलरशिप है, 25%। तो कोई ये नहीं कह सकेगा कि मैं गरीब था इसलिए मुझे स्कूल में दाखिला नहीं मिला। 25% बच्चे हमारे स्कूल में स्कॉलरशिप के हैं। कोई फीस ही नहीं दे रहा है, कोई 500 रुपया दे रहा है, कोई 1,000 रुपया दे रहा है। हमारे स्कूल में एक वाहिद स्कूल है जहां कई वालिद महीने का करोड़ रुपया कमाते, साथ साथ कई बच्चों के वालिद महीने में 5,000 कमाते। ये 5,000 महीने के कमाने वाले बच्चे, 5 करोड़ महीने के कमाने वाले वालिद के बच्चे साथ साथ दे रबिंग शोल्डर्स, साथ साथ स्कूल में है। हम स्कूल कायम करते गरीबों के लिए जो म्युनिसिपैलिटी की मैयार है, फ्री स्कूल, 1,000 बच्चे पढ़े। मैंने कहा मैं पढ़ाऊंगा कम बच्चे को, 2,500, लेकिन एक एक को इंशाल्लाह, इंशाल्लाह कम से कम 10% को तो अहमदीदाद बनाऊंगा। और हमारा नजरिया है कि स्कूल पास करने के बाद 50% बच्चे जाएंगे दीनी तालीम के लिए, दाई बनेंगे, इस्लामिक मदरसा बनेंगे, इस्लामिक वर्कर बनेंगे। 50% डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लॉयर्स, बिजनेसमैन, जो 50% हाई लेवल के हैं, जो 50% हाई लेवल के, 50% ऊपर के लेवल के बच्चे बनेंगे दाई, जो एकदम नीचे के लेवल के बच्चे वो बनेंगे डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर। क्योंकि आज के माशरे में कहा जाता है कि डॉक्टर सबसे अच्छा पेशा है, सबसे अच्छा नहीं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह फुसिलत में, सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला फरमाते,
वमन अहसनु कौला मिम्मन दौ इल्लाही वामिलु सालिहौ कौला इन्नी मिनल मुस्लिमीन, के वो शख्स सबसे बेहतरीन है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है और अच्छे अमाल करता है और कहता है कि मुस्लिम हूँ। कि अल्लाह ताला फरमाते सबसे बेहतरीन पेशा है दाई का, सबसे बेहतरीन इंसान है दाई। तो जो 50% अच्छे मार्क्स लेके आएंगे वो बनेंगे दाई, इस्लामिक वर्कर, इस्लामिक मीडिया में, इस्लामिक MBA। जो 50% बाकी है वो डॉक्टर, इंजीनियर। तो हम सिखाते कि डॉक्टर बनना अच्छी बात है लेकिन दाई से अच्छा नहीं। तो हमारे बच्चे कोशिश करते कि वो ऊपर के पार्ट में आए, नीचे के पार्ट वाले बनते डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर, बिजनेसमैन। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्कूल 11 तक के है, अगले साल 12th में होंगी। 12th के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चे जो दीनी तालीम हासिल करना चाहते हैं, आज मेरे नज़दीक जो दीनी तालीम में सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटी है मेरे नज़दीक दुनिया में घूमने के बाद, जो अल्हम्दुलिल्लाह सही अकीदे की और दीनी तालीम और अरबी में महारत, वो है सऊदी अरेबिया में मदीना यूनिवर्सिटी, इमाम सऊद यूनिवर्सिटी, उम्मुल कुरा, जो माशाल्लाह शेख सऊद शरीम फैकल्टी ऑफ दीन, दीन के डीन है, मुदीर है, कुलतु शरिया के डीन है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मलिक अब्दुल्ला ने, अल्लाह ने जज़ाए खैर दे, एक वादा दिया है मुझे कि हर साल 10 बच्चों का दाखला कर सकता हूँ मैं मदीना यूनिवर्सिटी में, उम्मुल कुरा में, इमाम सऊद यूनिवर्सिटी और किंग सऊद यूनिवर्सिटी में। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह हमारे बच्चे आगे तालीम के लिए, हम यहाँ भी कायम करेंगे तालीम, दीनी तालीम के लिए, और वहाँ सऊदी अरेबिया भी भेजेंगे इंशाअल्लाह। मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह का साथ रहा तो ना ही सिर्फ 10th और 12th तक के, उसके आगे भी हम कॉलेजेस बनाएंगे, बैचलर्स, मास्टर्स, PhD दीन के मैदान में, मीडिया के मैदान में, इस्लामिक मीडिया के मैदान में, इस्लामिक मैनेजमेंट के मैदान में, और BEd, MEd के ज़रिए, ताकि हम अगले माशरे को ऐसा माशरा बनाएं, हमारे बच्चों को ऐसा टॉर्च बेयर बनाएं ताकि वो इस्लाम का पैगाम दुनिया में फैला सके। इस के साथ कुरान मजीद की आयत के पहले मैं शेर कहूँगा अल्लामा इकबाल का, जिनकी मिसाल में दी थी। अल्लामा इकबाल फरमाते, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर के पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। मैं इस तकरीर को ख़त्म करना चाहता हूँ कुरान मजीद की आयत के साथ, सूरह तहा की सूरह नंबर 20 आयत नंबर 114 की, जहाँ अल्लाह ताला फरमाते और कहते हमसे, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए रब मुझे दीन में बड़ा, ए रब मुझे इल्म में बड़ा। वाखर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से ख़ुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। और ख़वातीन हज़रात, लो जान बेच कर भी जो इल्मो हुनर मिले, लो जान बेच कर भी जो इल्मो हुनर मिले, जिससे मिले, जहां मिले, जिस कदर मिले। अभी आप दोनों तालीम दोनों जहां के लिए इस उनवान पर मुफसल ख़िताब समात फरमा रहे थे डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब का, और आपका जो सबसे दिलचस्प सेशन है वो सवाल व जवाब का है, वो अब शुरू होने जा रहा है। इससे पहले कि सवाल व जवाब का सेशन हो, चंद ज़रूरी बातें मैं सवाल करने वालों के सामने रखूंगा, और अपने मुसलमान भाइयों और बहनों से इंतहाई आजिज़ी के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को सामने रखते हुए मैं अर्ज़ करूँगा कि देखिए, हम और आप अपने उन गैर मुस्लिम भाइयों के लिए मेज़बान हैं और वो हमारे मेहमान हैं।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम ज़ईफहु, जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि वह अपने मेहमान की इज्जत करे, अपने मेहमान की आवभगत करे। हम अपने गैर मुस्लिम भाइयों को सवाल करने का पहले मौका दें। हमारे इस इजलास में 5 माइक का इंतज़ाम किया गया है, पहला, दूसरा और तीसरा एक के बाद दीगरे 3 माइक भाइयों के शोबे में, और माइक नंबर 4 और 5 हमारी बहनों और माओं के शोबे में है। मैं गुजारिश करूंगा अपने गैर मुस्लिम भाइयों से, मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूं कि वो हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं। सबसे पहले अपना नाम और पेशा बताएं, सवाल मुख्तसर करें, छोटा करें, और सवाल फ़िक़ी न करें और इख्तलाफी सवाल न करें जिसमें इख्तलाफ हो। अगर कोई ऐसा सवाल जो इख्तलाफी हो उसको रद्द करने का मुझे पूरा इख्तियार होगा, और अगर आपको 2 सवाल करने हों तो आप एक सवाल करने के बाद, जवाब मिलने के बाद फिर आप कतार में खड़े हों, जब आपका दूसरा सवाल का नंबर आए उस वक्त दूसरा सवाल करें। गैर मुस्लिम भाइयों को, गैर मुस्लिम बहनों को मुकम्मल इजाज़त और आज़ादी हासिल होगी कि वो इस्लाम के ताल्लुक से कोई गलत फहमी वाला सवाल हो, कोई भी ऑब्जेक्शन हो, कोई एतराज़ हो, उनके जहन में इस्लामी तालीबात के बारे में खटक रहा हो तो वो सवाल कर सकते हैं। मैं आवाज़ दूंगा पहले माइक नंबर 1 पर जो भाई खड़े हैं कि वो अपना सवाल डॉक्टर साहब के सामने पेश करें। मेरा नाम सुमित सिद्धू और मैं आपसे हज़रत से कलमा पढ़ना चाहता हूँ, शहादत का कलमा। भाई साहब ने कहा कि वो कलमा पढ़ना चाहते, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप एक खुदा में मानते हैं? जी। एक खुदा में मानते? जी। आप मानते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं? जी। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी। आप इस्लाम के बारे में कितने साल से आप जानते हैं इस्लाम के बारे में? तकरीबन 1.5 साल से। 1.5 साल से। आपको इस्लाम का इल्म कहाँ से हासिल हुआ? हमारे दोस्त वगैरह सब उनसे हासिल हुआ। जी। हमारे दोस्तों से। दोस्तों से, ठीक है। और आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? जी। आपको कोई इस्लाम कबूल करने के लिए ज़बरदस्ती कर रहा है? नहीं, कोई नहीं। कोई दबाव? नहीं। कोई फिजिकल प्रेशर? नहीं। कोई इकोनॉमिक प्रेशर? नो। आप अपने दिल से कबूल करना चाहते हैं आपके होशो आवाज़ में? जी। क्योंकि किसी को भी ज़बरदस्ती कोई मज़हब कबूल कराना इस्लाम मज़हब में भी ये हराम है। इस्लाम मज़हब में हम किसी को ज़बरदस्ती मुस्लिम नहीं बना सकते, और कोई मज़हब को ज़बरदस्ती तब्दील करना इस देश में भी ये हराम है। इस देश में भी इसकी ममानियत है, और इस्लाम में भी किसी को भी ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल कराना हराम है। तो आप अपने दिल से करना चाहते? जी। पूरे होशो आवाज़ में? जी। ठीक है, इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूँगा और आप उसे दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ के अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मैं गवाही देता हूँ के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह आप मुसलमान हो चुके, और मैं अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुब्हान व तआला आपके जद्दोजहद को कबूल फरमाएँ और इंशाल्लाह आपकी मुश्किलातें उसे हल करें और इंशाल्लाह आपको जन्नत फरमाएँ। जज़ाकअल्लाह शुक्र। है आया यूं रिशे तातार के अफसाने से, है आया यूं रिशे तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। माइक नंबर 2 में अगर कोई भाई खड़े हों गैर मुस्लिम भाई तो सवाल कर सकते हैं। डॉक्टर जाकिर नायक साहब, मेरा नाम रविकांत है, मैं अकाउंटेंट का काम करता हूँ, मैं हैदराबाद से आया हूँ। मैं सुना है कि आप हिंदुज़म के किताबों के गीता और राम के बारे में जानते हैं, और कुरान और मोहम्मद बारे में जानते हैं, और बाइबिल और जीसस के बारे में भी जानते हैं, मगर आप सिर्फ कुरान और मोहम्मद को फॉलो करते हैं। क्या आपका पेरेंट्स और मुसलमान है इस वजह से फॉलो करता है, और तीनों किताबों में कुरान सही है इस वजह से फॉलो करता है? भाई साहब ने एक अच्छा सवाल पूछा है और कहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं इल्म रखता हूँ,
कुरान और हदीस के अलावा बाइबल के बारे में, वेद के बारे में, गीता के बारे में, इस्लाम मज़हब के अलावा ईसाइत मज़हब के बारे में, हिंदू मज़हब के बारे में, आप लेकिन सिर्फ फॉलो करते कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इसकी वजह क्या है? क्यों आपके वालदैन मुस्लिम है? इसीलिए सबसे पहली बात, मैं सिर्फ अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फॉलो करता हूँ, मैं ईमान लाता हूँ अल्लाह के सारे पैगंबरों पे, सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नहीं, सारे पैगंबरों पे, आदम अलैहि सलाम से लेके इब्राहिम अलैहि सलाम, मूसा अलैहि सलाम, ईसा अलैहि सलाम, सारे पैगंबरों पे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, मैं सारे पैगंबरों पे ईमान लाता हूँ। आपका सवाल था कि क्योंकि आपके वालदेन मुसलमान हैं इसलिए आप मुस्लिम हैं। ये जवाब जब मैं 19 साल का था तब तक ये सही था, 19-20 साल तक के मैं मुसलमान था क्योंकि मेरे वालदेन मुस्लिम थे। लेकिन 19 और 20 साल के बाद मैं तहकीक करने लगा, मैंने ईसाई मज़हब की किताबों को पढ़ा, बाइबल को पढ़ा, यहूद मज़हब के, हिंदू मज़हब के, बुद्धिस्ट मज़हब के, पारसी मज़हब के, सिख मज़हब के, अब आज मैं मुसलमान हूँ बाय चॉइस, क्योंकि तहकीक करने के बाद मुझे पता चला कि सबसे बेहतरीन इन सारे मज़ाहिब में से है इस्लाम, यानी अपनी ज़िंदगी अल्लाह के अहकामात के मुताबिक बसर करने को कहते इस्लाम। आप कहते हैं कि मैं सिर्फ कुरान मजीद के ऊपर अमल करता हूँ, नहीं, सिर्फ कुरान मजीद में नहीं। अल्लाह ताला फरमाते कुरान मजीद में सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में, तालव इला कलिमतिन सवा इम बैन बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह, कि हम सिर्फ अल्लाह सुबहाना व ताला की इबादत करें, वला नुशिका भी शही हो, हम आपस में किसी को शरीक ना करें अल्लाह के साथ, वला नुशिका भी शही हो, वला यत्तखीज़ अबादन अबादन अरबाबन मिन दुनिल्लाह, कि हम आपस में अल्लाह के अलावा किसी को रब ना बनाएं, वला नुशिका भी शही हो, और हम सिर्फ उसकी इबादत करें, और अगर कोई यकीन ना करे तो कहो कि हम मुस्लिम हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब आप दिगर मज़ाहिब का मुताला करते हैं, तालव इला कलिमतिन सवा इम बैन बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। मैं कई चीज़ें गीता के भी फॉलो करता हूँ, कई चीज़ें वेद के भी फॉलो करता हूँ, कई चीज़ें बाइबल की भी फॉलो करता हूँ। मिसाल के तौर पे जब आप पढ़ेंगे उपनिषद, लिखा हुआ है छंदोग्य उपनिषद चैप्टर नंबर 6 सेक्शन नंबर 2 श्लोक नंबर 1 में, एकम एविदित्यम, खुदा एक है दूसरा नहीं है। लिखा है श्वेतासितर उपनिषद में चैप्टर नंबर 6 श्लोका नंबर 9 में, नाचस्य कसिज जनिता न चदीपा, उस ईश्वर उस खुदा के कोई वालदेन नहीं, उसका कोई रब नहीं। मैं मानता हूं कि खुदा की कोई वालदेन नहीं, उसके ऊपर कोई नहीं है। लिखा है श्वेतासितर उपनिषद में चैप्टर नंबर 4 श्लोका नंबर 19 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्ष नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई मूर्ति नहीं। ये फिर से दोहराया गया है यजुर्वेद में चैप्टर नंबर 32 श्लोका नंबर 3 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्ष नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं। तो मैं मानता हूं, और ब्रह्म सूत्र हिंदुज्म का है, एकम ब्राह्म दिव्या नास्ते नैना नास्ते किंचन, भगवान एक ही है दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। तो मैं इन बातों पर अमल करता हूं। सेम चीज बाइबल में लिखा है, मूसा अलैहि सलाम फरमाते, लिखा है बुक ऑफ ड्यूटोनॉमी में चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 4 में, क्षमा इज़राइलो अदनाइन अदनाइखद, कि ए इज़राइलो सुन लो कि हमारा भगवान हमारा ईश्वर एक ही है। वही जो ईसा अलैहि सलाम ने दोहराए थे गॉस्पेल ऑफ मार्क में चैप्टर नंबर 12 वर्स नंबर 29 में, जब ईसा अलैहि सलाम से पूछा गया था सबसे पहला पैगाम क्या है, तो उसने वही चीज़ दोहराई, क्षमा इज़राइलो अदनाइन अदनाइखद, कि हमारा भगवान हमारा ईश्वर एक है। तो मैं इन बाइबल की बात को मानता हूँ, वेद की बात को मानता हूँ,
तो जो चीज यकसा है सारे मजाहिब में उस चीज पे अमल करता हूं। लेकिन मेरे तहकीक के बाद मुझे ये पता चला कि जितने मजाहिब की किताब है कुरान मजीद के अलावा वक्त के दौरान बदलते गए उसके अंदर मिलावट आ चुकी है। कुरान मजीद एक वाहिद मजहबी किताब है जो 1400 साल तक अब तक बिना मिलावट के है, पाक है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये अल्लाह सुबहाना व ताला का आखिरी पैगाम है। इसके पहले अल्लाह ने कई किताबें नाजिल की लेकिन आखिरी किताब अल्लाह ताला कुरान मजीद नाजिल किए और अल्लाह ताला फरमाते सूरह हिजर में सूरा नंबर 15 आयत नंबर 9 में कि मैंने कुरान शरीफ नाजिल किया है और मैं इसकी हिफाजत करूँगा। इसके बाद इस कुरान मजीद में कोई भी मिलावट नहीं आ सकती। इसीलिए ये पाक किताब है, इसमें कोई मिलावट नहीं। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहता हूँ कि सबसे बेहतरीन मज़हब है इस्लाम। अगर कोई शख्स मुझे इस्लाम से बेहतरीन मज़हब ले आए तो मैं कबूल करने को तैयार हूँ। लोग कहेंगे ये जाकिर क्या कह रहा है, ये कुफ्र है, क्योंकि मैं जानता हूँ इस्लाम से बेहतरीन मज़हब है ही नहीं। जब मज़हब ही नहीं तो कहने में क्या डर, बाकी मुसलमान नहीं कह सकते। मैं एक दिगर मजाहब का तालिबे इल्म हूं, आई एम अ स्टूडेंट ऑफ कंपैरेटिव रिलीजन, और तहकीक के बाद आज मैं कह सकता हूं कि आई एम अ मुस्लिम बाय चॉइस। भाई साहब आप यकीन करते हैं क्या एक अल्लाह है? भाई साहब जी आप मानते हैं एक अल्लाह में? हाय जी मानते मानते हाँ कि नहीं जी? आप एक अल्लाह में मानते हैं या एक से ज्यादा? एक से मानते हैं। एक अल्लाह में मानते? हाँ। आप मानते हैं कि बुत परस्ती सही है क्या गलत है? गलत है। गलत है। हाँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर है? यस। आप मानते? मानते। तो ये बुनियादी बात है मुस्लिम बनने के लिए कि ईश्वर एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, बुत परस्ती गलत है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगंबर है। तो आप चाहेंगे कि आप इस्लाम धर्म कबूल करें? जी आप चाहेंगे? हाँ। माशाल्लाह आपको इस्लाम कबूल करने के लिए कोई भी जबरदस्ती कर रहा है? नहीं है जी। आप अपने दिल से करना चाहते? हाँ। आप दिमाग से इस्लाम कबूल करना चाहते? जी। कोई आपको जबरदस्ती कर रहा है? नहीं। कोई दबाव? नहीं। फिजिकल प्रेशर? नहीं। इकोनॉमिक प्रेशर? नहीं। आप दिल से करना चाहते? यस। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु वाशहदु अन्ना अन्ना मोहम्मदन मोहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलु व रसूलु। मैं गवाही देता हूँ के अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मैं गवाही देता हूँ के मोहम्मद सल्लल्लाह अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह आप मुसलमान हो चुके और मैं अल्लाह सुबहाना व ताला से दुआ करता हूँ कि इंशाअल्लाह आपकी जद्दोजहद कबूल फरमाए और आपको इस दुनिया और आखिरत में इंशाअल्लाह नजात मिले। जज़ाकअल्लाह शुक्रन। माइक नंबर 3 में कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हो तो सवाल करें। हेलो सर, सलाम अलैकुम टू जाकिर सर। हाँ सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि एबॉर्शन करवाना गलत बात है लेकिन प्रोटेक्शन लेना क्या गलत है? मैं साहब ने सवाल किया कि एबॉर्शन करना गलत है क्या, प्रोटेक्शन लेना गलत है क्या? प्रोटेक्शन मैं समझ रहा हूँ कि कोई सिक्योरिटी की बात हो रही है, लेकिन मैं समझ गया आप कहना चाहते कि कॉन्ट्रासेप्टिव अलाउड है क्या नहीं। मैं साहब का सवाल है कि अबॉर्शन करना गलत है तो क्या प्रोटेक्शन लेना गलत है? अबॉर्शन करना अपने गुनाह को छुपाने के लिए गलत है, बच्ची लड़की है इसलिए गलत है, लेकिन अगर वालदा की जान खतरे में है और डॉक्टर कहते हैं कि अगर हम अबॉर्शन नहीं करेंगे तो वालदा की जान जा सकती है, तो उस वक्त अबॉर्शन करने की इजाज़त है। क्योंकि इस्लाम में लेट अ स्मॉल लॉस टेक प्लेस टू प्रिवेंट अ बिग लॉस, छोटा नुकसान उठाने की इजाज़त है बड़े नुकसान को रोकने के लिए। तो छोटा नुकसान है कि बच्चे की जान जा रही है, बड़ा नुकसान है कि वालदा की जान जा रही है। तो अगर वालदा की जान खतरे में उस वक्त
ही अबॉर्शन की इजाज़त है, लेकिन आम तौर पे जहाँ तक के प्रोडक्शन का सवाल है, जहाँ तक के कॉन्ट्रसेप्शन का सवाल है, तो आम तौर पे आपको इस सवाल का जवाब आपको गहराई से मिलेगा मेरी तकरीर कुरान एंड मॉडर्न साइंस में। इसके अंदर दो राय है। सब उल्मा ये मानते हैं कि परमानेंट मेथड वैजेक्टॉमी ट्यूबेक्टॉमी पिल्स लेना बिल्कुल गलत है। इख्तिलाफ है टेम्परेरी मेथड पे, चाहे कॉन्डोम हो, लेकिन जब आप टेम्परेरी मेथड इस्तेमाल करते कॉपर टी, इसके अंदर भी द जाइगोट हैज फॉर्म्ड, बच्चा पैदा हो चुका होता, इट्स प्रिवेंटेड टू क्लिंग ऑन द यूट्राइन वॉल। तो मेरे नज़दीक ये भी एक अर्ली अबॉर्शन है, क्योंकि मैं एक डॉक्टर हूँ। लेकिन मैं ये कहता हूँ, जब अल्लाह सुबहाना व ताला रिस्क देने वाला है, तो मेरे नज़दीक आप अगर कॉन्ट्रसेप्शन इस्तेमाल करते, अगर माँ की जिंदगी खतरे में है, उसको हार्ट प्रॉब्लम है और एक बच्चे होने से उसकी जान जा सकती है, या मल्टीपेन सीजर इंफेक्शन हो चुका है 5 या 4 या 6 और एक बच्चा पैदा होने से जान जा सकते, उस वक्त आप ये कॉन्ट्रसेप्शन इस्तेमाल कर सकते। लेकिन आम तौर पे क्योंकि कम बच्चे होंगे तो मैं अच्छी तालीम दूंगा, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं मेरे वालदेन का 5वां बच्चा हूँ। अगर मेरे वालदेन फैमिली प्लानिंग करते थे तो मैं आज स्टेज पे मौजूद नहीं होता। और मैं माशरे के लिए फायदेमंद है नुकसानदार हूँ। माशरे में कहा जाता डॉक्टर बेस्ट है, अलहमदुल्ला डॉक्टर हूँ मैं, लेकिन मैं डॉक्टर का पेशा छोड़ दिया हूँ, क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते सूरह फुसिलत में सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33 में, वमन अहसनु कौला मिम्मन दअ इला अल्लाहि व अमिलु सालिहन कौला इन्नी मिनल मुस्लिमीन, के सबसे बेहतरीन वो इंसान है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है, अच्छे अमाल करता है और कहता है कि मैं मुस्लिम हूँ। तो मैंने डॉक्टरी का पेशा छोड़ दिया हूँ एक दाई बनने के लिए। दाई सबसे बेहतरीन पेशा है, इसीलिए मेरे नज़दीक फैमिली प्लानिंग नहीं करना चाहिए और हमें अल्लाह पे छोड़ना चाहिए, क्योंकि अल्लाह साफ तौर पे फरमाता है कुरान मजीद में सूरह अनाम में सूरह 6 आयत नंबर 151 में और सूरह 17 सूरह इसरा आयत नंबर 31 में कि आप अपने बच्चों का कत्ल मत करो, क्योंकि अल्लाह सुबहाना व ताला आपकी और आपके बच्चों की परवरिश कर सकता है। और गहराई से जवाब चाहने के लिए आप मेरी तकरीर देखिए कुरान एंड मॉडर्न साइंस, उसमें आपको पूरा मुकम्मल जवाब मिलेगा। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। जी माइक नंबर 1 से भाई सवाल कीजिए। जाकिर भाई, व्हाई इज आईएस सो मच लिमिटेड एंड रिस्ट्रिक्टेड? आईआईएस व्हाई इज इट सो मच रिस्ट्रिक्टेड एंड लिमिटेड? वैसे आपका नाम क्या है? वसीम, वसीम भंडारी। शेख फैजुर रहमान ने कहा था कि पहले मौका दीजिए गैर मुसलमानों को। जाकिर भाई, इसीलिए मैं अपना नाम नहीं, इसीलिए मैं अपना नाम नहीं बता रहा था, ये बिल्कुल गलत बात है। आप मेहमान नवाजी के चक्कर में हम घर वालों को भूखा प्यासा रख रहे हो। नहीं भाई, आप जब भी कोई डॉक्टर के पास आता है, जाकिर भाई हम लोगों को हेडेक नहीं, अभी ब्रेन हेमरेज हो गया मुसलमानों को, अभी हेडेक का सवाल नहीं है। सुनिए, एक डॉक्टर के पास, डॉक्टर चाहेगा कि छोटी कट है, छोटी बीमारी है, उसका भी इलाज करे, हार्ट अटैक है उसका भी इलाज करे, लेकिन दो शख्स आते, एक को हार्ट अटैक है, एक को जुकाम है। अरे भाई साहब मुझे जुकाम, अरे जुकाम वाला डरो कुछ नहीं, हार्ट अटैक वाले को देखूंगा मैं, हार्ट अटैक वाले को नहीं देखूंगा तो मर जाएगा। आपको अल्लाह ने हिदायत दी है, इसीलिए शेख फैजुर रहमान ने जैसे फरमाया है कि आप पहला मौका दीजिए हमारे गैर मुसलमान भाइयों के लिए, गैर मुसलमान बहनों को। अगर इस कतार में कोई गैर मुस्लिम है? आई एम आईटी स्टूडेंट, आई एम डूइंग आईटी इंजीनियरिंग फ्रॉम VJTI। एक्चुअली देर इज अ फ्रेंड ऑफ माइन, हिज नेम इज सैयद इमरान, एंड ही टोल्ड मी दैट म्यूजिक इज प्रोहिबिटेड, so I think that it is the very pleasant thing, but why it is not allowed? भाई ने सवाल किया है कि उसके एक मुस्लिम दोस्त ने कहा कि म्यूज़िक हराम है, तो म्यूज़िक क्यों इस्लाम में हराम है? क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट हराम है, सिर्फ डफ़ के अलावा, डफ़ के अलावा सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट हराम है, क्योंकि अक्सर ये म्यूज़िक आपको खुदा से दूर लेके जाती है। आप हिंदी पिक्चर के जब गाने देखेंगे कि हीरो हीरोइन से कह रहा है कि मैं तुम्हारे लिए चांद तोड़ के लेके आऊँगा, मैं तुम्हारे लिए सितारे तोड़ के लेके आऊँगा, क्या मुमकिन है?
मुमकिन है क्या? नहीं नहीं, फिर भी हम उसको गुनगुनाते। आज के पिक्चर के गाने 1 2 3 4 5 6 7 8 ये सब गाने जो है अक्सर आपको खुदा से दूर लेके जाते और म्यूजिक साथ रहती है तो आपका ध्यान भटकने लगता है। इसीलिए अल्लाह से दूर जो चीज़ लेके जाती है वो हमारे लिए हराम है, वो चीज़ जो अल्लाह के करीब लेके आती है वो इजाज़त है। तो इनमें से एक चीज़ है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, तो डफ के अलावा बाकी सब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इस्लाम में हराम है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। इवन द डफ कैन बी यूज फॉर द भाई साहब ने पूछा कि डफ क्यों अलाउड है, क्योंकि हमारे अल्लाह के रसूल उस वक्त जब डफ खेला जाता था तो अल्लाह के रसूल फरमाते सही बुखारी की हदीस है कि अंसार ट्राइब जब डफ चाहती है तो डफ उनके लिए खेलो, खुसूसन शादी के मौके पे, ईद के मौके पे। हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते कि क्या चीज़ आपको बहका सकती है। तो डफ एक वाहिद म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो आपको बहकाता नहीं है, इसीलिए डफ की इजाज़त है और बाकी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की इजाज़त नहीं है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। माइक नंबर 4 में गैर मुस्लिम तो वो सवाल कर सकती हैं। नमस्कार, मेरा नाम वैशाली। सर मुझे एक क्वेश्चन पूछना था। आपके आपके स्पीच में पूछा है, मतलब कहा है कि हर इंसान मुस्लिम कहके ही जन्म होता है, तो मेरा तो मानना है और सभी का यही कहना है कि जब बच्चा होता है तो उसका धर्म उसके माँ बाप के धर्म अनुसार होता है, तो ये कैसे होता है? बहन का सवाल है कि मैंने कहा मेरी तकरीर में कि हर बच्चा जब पैदा होता है मुस्लिम पैदा होता है, तो बहन पूछ रही है कि बच्चे का धर्म अपने वालिदैन का धर्म होता है। वो बच्चा पैदा होने के बाद जब बच्चा पैदा होता है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते वो दीनुल फित्र में पैदा होता है, मतलब वो ही कर रहा है जो उसका खालिक उसका ईश्वर उसका अल्लाह चाहता है। वो सांस ले रहा है उस तरीके से जिस तरीके से अल्लाह चाहता है उसका खालिक चाहता है, वो जी रहा है उस तरीके से वो फितरत पे जी रहा है। उसके बाद वो अपने वालदेन के बताए हुए रास्ते पे चलने लगता है। इसीलिए अगर कोई बच्चे पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं है, इसके बारे में रिसर्च किया गया था दो ट्राइब है जिसका नाम है ऑस्ट्रेलियन एबोरिजिन्स एंड द कपाकू ट्राइब। ये दो ट्राइब 1950 में साइंटिस्ट इनके पास गए और जानने की कोशिश किए, ये दो ट्राइब इंसानियत के टच में नहीं थे, कोई भी मॉडर्न इंसान इनके ऊपर इन्फ्लुएंस नहीं किया था, इनका कोई भी मॉडर्न ह्यूमन बींग से इन्फ्लुएंस नहीं था। जब रिसर्चर्स गए और तहकीक किए कि इनका जीने का तरीका कैसा है, तो जानने लगे कि वो एक खुदा में मानते, एक ईश्वर में मानते, उसकी इबादत करने के लिए सिजदा करते हैं और शिर्क नहीं करते। वो तहकीक करने के बाद पता चला कि वो इस्लाम फॉलो कर रहे, नाम से मुसलमान नहीं थे लेकिन जिंदगी के बसर करने का तरीका इस्लामिक था। तो इससे ये हमें पता चलता है कि अगर कोई बच्चा पैदा होता है और उसे आप अलीहदा रखते, उसके ऊपर कोई इन्फ्लुएंस नहीं, ना वालदेन का, ना बड़ों का, ना टीचर का, वो बच्चा मुस्लिम जैसे जिएगा। मुसलमान मतलब अपनी ज़िंदगी खुदा के अहकामात के मुताबिक बसर करना, अपनी ज़िंदगी बसर करना खुदा के मुताबिक। ये साइंटिफिक रिसर्च है, इसीलिए मैं कहता हूँ हर इंसान जब पैदा होता है मुस्लिम पैदा होता है, उसके बाद उसके वालदेन उसे गलत रास्ते पे ले जा सकते हैं। हो सकता है कि बुत परस्ती करते, हो सकता है कि आग को पूजने के लिए कहेंगे। इसीलिए कोई गैर मुस्लिम जब मुस्लिम बनता है, कन्वर्ट कहना गलत है, कन्वर्ट मतलब एक रास्ते से दूसरे रास्ते पे जाना, रिवर्ट मतलब एक इंसान सही रास्ते पे था फिर गलत रास्ते पे जाता है फिर से सही रास्ते पे आता है, उसे कहते हैं रिवर्ट। हिंदी या उर्दू में कहूँगा मैं नव मुस्लिम कहना गलत है, हिंदी में कहूँगा लौटा हुआ मुस्लिम। ये मेरा खुद का, मेरे खुद के अल्फाज है, लौटा हुआ मुसलमान। इसलिए मैं आपसे पूछना चाहूँगा बहन कि इस्लाम के बारे में कुछ जानकारी है आपको? सर मैं रहती हूँ डोंगरी पे, मेरा फ्रेंड सर्कल भी ज़्यादा मुस्लिम ही है और मैं ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पे हूँ। माशाल्लाह, आप मानते हैं कि खुदा एक है? ज़रूर। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? जी नहीं, मैं यही जानती हूँ कि परमेश्वर ईश्वर अल्लाह और जो भी कुछ है वो सब एक ही है। जी हाँ, लेकिन आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है कि सही है? सर बुत परस्ती का अर्थ मुझे मालूम नहीं, मैं इंसानियत पे ज्यादा भरोसा करती हूँ इसलिए मैं बोलती हूँ कि सब एक ही है। लेकिन इंसानियत पे भरोसा अगर करते हैं
तो हमें हमारे ईश्वर की इबादत करना चाहिए कि गलत चीज़ों की? क्योंकि क्योंकि आपके वेद में लिखा है, जैसा मैंने फरमाया, यजुर्वेद चैप्टर नंबर 32 श्लोका नंबर 3 में, और श्वेता श्वेता उपनिषद में चैप्टर नंबर 4 श्लोका नंबर 19 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, उस ईश्वर का कोई अक्ष नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई बुत नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं। तो आपकी हिंदू मजहब की किताबें कहती है कि बुत परस्ती गलत है, ईसाई मजहब की किताबें कहती है बाइबल के बुत परस्ती गलत है, कुरान इस्लाम मजहब की किताब कहती है बुत परस्ती गलत है। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि आप बुत परस्ती में यकीन करते क्या नहीं? सर, आप बुत परस्ती जो बोल रहे हैं उसको मेरा मीनिंग नहीं समझ रहा, खाली मुझे यही मालूम है कि सब जो ईश्वर अल्लाह जो भी कुछ है सिर्फ एक ही है। बिल्कुल सही, ईश्वर अल्लाह एक है, लेकिन अगर आप ईश्वर को, अगर मिसाल के तौर पे ईश्वर को आप कुछ गलत साबित करते हैं और उसे ईश्वर कहते, गलत चीज को ईश्वर कहना सही है? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर कोई कहेगा कि ये टेबल ये चेयर ईश्वर है, आप मानेंगे? नहीं, ईश्वर सही है, लेकिन गलत चीज को ईश्वर कहना गलत है क्या? नहीं, बिल्कुल। तो ये मैं पूछता हूँ कि जो चीज ईश्वर कहना के लायक नहीं है, जैसे आपके मजहबी किताब में कहा गया है ना तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई बुत नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई अक्ष नहीं, तो मैं पूछना चाहता हूँ कि बुत परस्ती गलत है या सही है फिर? नहीं सर, वो गलत ही होगा। बिल्कुल सही, माशाल्लाह। तो आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? जी सही। आप मानते हैं कि खुदा ईश्वर एक है? ईश्वर अल्लाह सब एक ही है। बिल्कुल सही। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस अल्लाह के पैगंबर है? सर, उनके बारे में मुझे जानकारी नहीं है, इसलिए मैं वो मत प्रदर्शन नहीं कर सकती। बिल्कुल, इसलिए मैं चाहूंगा कि खवातीन के शोबे से मैं मेरे अहलिया से फरमाऊंगा कि आपको कुरान मजीद का तर्जुमा दे। आपको अगर हिंदी आती है तो हिंदी में दीजिए, उर्दू आती तो उर्दू में, मराठी तो मराठी, अंग्रेजी में आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए और इंशाअल्लाह इस किताब के जरिए आप हिदायत पाएंगे। और अगर कुछ भी उसमें मुश्किलात है तो आप ज़रूर, डोंगरी पे रहते हमारा इदारा भी डोंगरी पे, आप इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन में आ सकते और आपके जो भी शक या शुबह उसे दूर कर सकते। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। शुक्रिया। माइक नंबर 5। जी बहन, सवाल कीजिए। ब्रदर, आई एम अमृता एंड आई एम एन इंजीनियर। वेल, आई बिलीव इन वन गॉड एंड आई ट्राई नॉट टू कमिट सिंस। सो माई क्वेश्चन इज दैट, इज इट नेसेसरी टू बी ए मुस्लिम रादर देन टू बी ए गुड इंडिविजुअल? बहन ने एक अच्छा सवाल पूछा है कि मैं मानती हूँ कि खुदा है, मैं गुनाह नहीं करती हूँ, क्या ज़रूरी है मुसलमान बनना कि सिर्फ एक अच्छा इंसान बने काफ़ी है? बहन, मुसलमान बनने के लिए सबसे पहले अच्छा इंसान बनना ज़रूरी है। अगर आप अच्छे इंसान नहीं हैं तो मुसलमान बन ही नहीं सकते। मैं आपको मिसाल दूंगा कि आपने कहा जैसे अच्छा इंसान बनना होता है 10th स्टैंडर्ड पास करना, मुसलमान बनना मतलब पोस्ट ग्रेजुएट PhD। तो अगर आप PhD है तो स्कूल पास पढ़ना फ़र्ज है, स्कूल पास करेंगे फिर आप कॉलेज में जाएंगे, यूनिवर्सिटी में जाएंगे। तो इस्लाम मतलब PhD, डॉक्टरेट। आम अच्छा इंसान मतलब स्कूल पास करना। इस्लाम की तालीमात में एक भी ऐसी चीज नहीं है जो इंसानियत के खिलाफ है। आप मीडिया पे शायद देखते होंगे कि इस्लाम में ये गलत है, इस्लाम में ये गलत है, लेकिन ये सिर्फ मीडिया गलत फहमियां फैला रही है। इस्लाम की तालीमात में एक भी ऐसी तालीम नहीं है जो इंसानियत के खिलाफ है, लेकिन इस्लाम में ऐसी कई तालीमात है जो इंसानियत में नहीं है। इसीलिए मुसलमान के मानी क्या? मुस्लिम मानी वो शख्स जो अपनी जिंदगी को अपने खालिक, अपने बनाने वाले के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करता हो। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो हमारा खालिक है, जो हमारा पैदा करने वाला है, हमारे बनाने वाला है, उसकी हम इबादत करें, उसका शुक्रिया अदा करें और उसके मुताबिक हम जिंदगी बसर करें। मिसाल के तौर पे आप जब बीमार होती है तो आप किसके पास जाती है? किसके पास जाती है आप? डॉक्टर। किसके पास? डॉक्टर। डॉक्टर के पास। क्यों? क्योंकि डॉक्टर हमारे जिस्म के बारे में ज़्यादा जानता है,
उसी तरीके से हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा ईश्वर, हमारा अल्लाह हमारे बारे में ज्यादा जानता है। तो ये आखिरी किताब, आखिरी कलाम कुरान मजीद हमारे लिए एक पैगाम है इंसानियत के लिए, किस तरीके से अच्छा इंसान बनना, किस तरीके से सही काम करना, किस तरीके से अच्छे काम करना। तो ये आखिरी पैगाम कुरान मजीद हमें सिखाता है अच्छा इंसान बनना। लेकिन अच्छा इंसान बनना काफ़ी नहीं है, अच्छा इंसान बनने के अलावा हमें ईश्वर की इबादत करना चाहिए, क्योंकि इंसानियत जो हम जानते हैं वो एक हमारे तजुर्बे के ज़रिए हमें कुछ चीज़ पता चलती है। लेकिन हमारा खालिक, हमारा बनाने वाला, जिस तरीके से डॉक्टर हमारे जिस्म के बारे में ज़्यादा जानता है, अल्लाह सुबहाना व तआला खुदा सारे डॉक्टरों से और ऊँचा है। वो जानता है क्या हमारे लिए अच्छा है, क्या हमारे बुरा है। मिसाल के तौर पे इंसानियत के लिहाज से शराब पीना बुरा नहीं है, शराब पीना इंसानियत के लिहाज से बुरा नहीं, लेकिन इस्लाम के मुताबिक सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 90 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसरु मोस्ट सर्टेनली इंटॉक्सिकेटेड गैम्बलिंग वल अंजाबु वल असलामु, जुआ खेलना और फांसे फेंकना और शराब पीना रिश्त मन मिली शैतान, ये शैतान के हटकंडे, फर्स्ट निबुलकुम तो फ्लून, आप इससे दूर रहो ताकि आप सफलता पाओ। यहाँ हमें हिदायत मिल रही है कि शराब मत पियो। आज की तहकीक ये कहती है कि शराब पीने से सबसे ज़्यादा मौत होती है। जो चीज़ खाने में सबसे ज़्यादा मौत इंसान को देती है वो नंबर 1 है शराब। हर साल करोड़ों लोग मर रहे सिर्फ शराब पीने के वजह से। आज की तहकीक कहती है कि जितने बलात्कार होते हैं अक्सर 80% से ज़्यादा जो बलात्कार करता है या जिस पे बलात्कार होता है या दोनों शराब की हालत में होते। तो शराब पीने से बलात्कार बढ़ता है, जनाबिल जबर बढ़ता है, शराब पीने पर तकरीर कर सकता हूँ। तो ये आपको इंसानियत में नहीं मिलेगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इस्लाम मुस्लिम इंसानियत से ऊंचा है और ऐसी कोई बात नहीं इस्लाम में जो इंसानियत के खिलाफ है। तो मैं आपसे पूछूंगा कि सिर्फ स्टैंडर्ड 10 पास करना अच्छा है क्या पीएचडी करना अच्छा है? पीएचडी ऑफ कोर्स, पीएचडी। तो इसलिए सिर्फ आम इंसान बनना अच्छा है क्या अच्छा मुसलमान बनना अच्छा है? आम इंसान, एक अच्छा इंसान बनना सिर्फ अच्छा है कि एक अच्छा मुसलमान बनना और अच्छा है? अच्छा इंसान बनना मोर, अच्छा इंसान अच्छी बात है, स्टैंडर्ड 10 पास करना अच्छी बात है, बुरी बात नहीं। लेकिन मैंने पूछा स्टैंडर्ड 10 बेहतर है कि पीएचडी, आपने कहा स्टैंडर्ड 10 पास करने के बाद ही तो पीएचडी कर पास। बिल्कुल सही। तो अच्छा इंसान बनने के बाद ही मुसलमान बन सकते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हैं तो मुसलमान बन ही नहीं सकते। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप अच्छे इंसान तो है, आप मुसलमान बनना चाहेंगे? हाँ। आप एक खुदा में मानते? हाँ। आप मानते हैं कि खुदा ईश्वर अल्लाह एक है? यस। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? आइडल वर्शिप, यस। आप मानते हैं बुत परस्ती गलत है? Yeah. आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ईश्वर उस अल्लाह के पैगंबर है? यस यस। आप मानते हैं, माशाल्लाह। तो आप अच्छे इंसान तो है, मैं चाहूंगा आप अच्छे मुसलमान बने। आप जब मानते एक खुदा में, आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है, आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर है, तो मेरे नजदीक आप मुस्लिम है। आप मुस्लिम बनना चाहोगे? या आई एम स्टडीइंग इस्लाम। आप इस्लाम कबूल करना चाहेंगे? आप मानते हैं कि खुदा एक है, आप मानते हैं बुत परस्ती गलत है, आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर है, तो आप इस्लाम कबूल करना चाहेंगे आज? नो, आई एम स्टडीइंग इस्लाम राइट नाउ। सो तो आप इस्लाम के बारे में और तहकीक करना चाहते? या, और आई हैव टू स्टडी मोर। इंशाल्लाह, तो आप तहकीक कीजिए। मैं दरख्वास्त करूंगा खवातीन के शोबे से कि कोई इस बहन को कुरान मजीद का तर्जुमा दे। आप कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए और इंशाअल्लाह आप इससे हिदायत पाएंगे। और जब आपका दिल ये कहेगा कि ये सबसे बेहतरीन मज़हब है, जब आपका दिल कबूल करेगा कि ये मज़हब कबूल करने से आप और बेहतरीन इंसान बनेंगे, तो इंशाअल्लाह मैं चाहूँगा
कि आप मुस्लिम बने और अल्लाह आपको हिदायत दे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। माइक नंबर 3 में कोई गैर मुस्लिम भाई हो तो सवाल कीजिए। सर माय नेम इज अमित एंड आई एम स्टूडेंट फ्रॉम टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज। सर मेरा सवाल यहाँ के उपस्थित जो सभी नॉन मुस्लिम भाई और प्रेक्षक हैं उनसे रिप्रेजेंट करता है। माना कि आपके अकॉर्डिंग अल्लाह जो है एक है और यहाँ उपस्थित सारे भाई जो है उनका अगर जन्म नॉन मुस्लिम में हुआ है तो एज अ सोशलाइजेशन के दौरान हमने जाना है कि हमारा धर्म जिसमें हम पैदा हुए वो बेस्ट है, तो अल्लाह ने फिर ऐसा हमारे साथ नाइंसाफी या फिर ऐसा उन लोगों के साथ नाइंसाफी क्यों की कि अदर धर्म में उनका जन्म हुआ है। भाई साहब आपका नाम क्या है? अमित। अमित, अमित भाई ने एक अच्छा सवाल किया है कि यहाँ अक्सर लोग गैर मुस्लिम खानदान में पैदा हुए, तो ये नाइंसाफी नहीं है कि मुसलमान मुस्लिम खानदान में पैदा हुए तो उनको इस्लाम धर्म मिला, हम गैर मुस्लिम खानदान में पैदा हुए हमें इस्लाम नहीं मिला, तो ये नाइंसाफी नहीं। और आप अल्लाह सुबहाना व ताला से आखिरत में शिकायत कर सकते कि ये कैसा। इसीलिए अल्लाह सुबहाना व ताला ने कहा है हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो गैरों तक अपना दीन फैलाए, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110 में, कुन तुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप इंसानों में सबसे बेहतरीन उम्मा है क्योंकि आप लोगों को हक की तरफ बुलाते हैं और बुराई से रोकते हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज है कि लोगों को हक की तरफ बुलाए, दीन की तरफ बुलाए। लेकिन मुसलमान दावत करे या ना करे, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह फुज़िलत में सूरह नंबर 41 आयत नंबर 53 में 53 में अल्लाह ताला फरमाते के सनूरी आयातिना फिल आफाकी व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन अन्नहु अलहक, अल्लाह ताला लोगों को अपनी निशानियां दिखाएगा होराइज़न्स में ताकि हर दिल में हर इंसान के दिल में ये साबित हो कि अल्लाह एक है। तो अल्लाह खुद फरमाते कुरान मजीद में कि हर इंसान के दिल में वो ये साबित कर देगा उसकी ज़िंदगी में कि खुदा एक है। लेकिन साबित करने के बाद वो इंसान सोचने लगेगा अगर मैं इस्लाम कबूल करूँगा तो माशरा क्या कहेंगी, अरे मेरे वालदेन की जायदाद से मैं बेदखल हो जाऊँगा, अरे मुझे धंधे में मुश्किल होंगी, मेरे धंधे में नुकसान होगा। तो आखिरत के दिन पे अल्लाह ताला से आप ये नहीं कह सकेंगे कि आपने नाइंसाफी की। अल्लाह ताला खुद हर इंसान के दिल में ये डालेगा कि खुदा एक है। और आपके लिए तो ये भी बहाना नहीं है, आप इस मजमे में आ चुके हैं, मेरी जबान से सुन चुके हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। आपको आखिरत के दिन पे ज़रा भी शिकायत नहीं होना चाहिए अल्लाह से। अल्लाह ताला आपसे पूछेगा कि आप जब जाकिर भाई के लेक्चर के लिए गए, जाकिर ने साफ साबित कर दिया कि खुदा एक है, ना ही कुरान से, वेद से साबित किया, उपनिषद से साबित किया, बाइबल से साबित किया, फिर आपने क्यों नहीं एक अल्लाह में माने, तो आप क्या जवाब देंगे? बाकी गैर मुस्लिम को तो बाद में देख लेंगे, मैं आपके बारे में पूछता हूँ कि आप खुदा को क्या जवाब देंगे आखिरत में? एक्चुअली सर आई एम नॉट बिलीविंग ऑन गॉड, मैं खुदा को नहीं मानता हूँ, क्योंकि इसका रीज़न भी इस तरह से होता है। आए दौरान पूरे विश्व में हम ऐसे हाथ से देखते हैं, अगर भगवान है तो बम अटैक या फिर बाढ़ ये सारे जैसे हाथ से होते हैं, वहाँ बेगुनाह लोग छोटे छोटे बच्चे तक की जान चली जाती है। अगर अल्लाह वाकई है तो फिर जो बेगुनाह होते वो लोग क्यों मरते, जो छोटे बच्चे होते उनका मृत्यु क्यों हो जाता है? भाई साहब का सवाल है कि वो खुदा में नहीं मानते क्योंकि अगर खुदा है तो बेगुनाह की मौत क्यों होती, बच्चे लोग क्यों मारे जाते? आप ऐसा पूछ रहे हैं कि टीचर रहते तो बच्चे फेल क्यों होते? अरे जो बच्चे नहीं पढ़ते वो फेल होते, डॉक्टर है तो लोग क्यों मरते? क्योंकि अल्लाह सुबहाना व ताला कहते कुरान मजीद में कि हमने तुम्हारे औलाद, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारी दौलत को एक फितना जैसे पैदा किया है। फितना है मतलब आपके लिए इम्तिहान है, एक इम्तिहान है कि अगर आपके बच्चे मरेंगे फिर भी आपको उस ईश्वर पे भरोसा है कहने। कोई भी बच्चा जब मरता है बॉम्ब ब्लास्ट से वो जहन्नम में थोड़ी जाता है, बच्चा मरा तो जन्नत में जाता है। अल्लाह ताला आपका इम्तिहान ले रहे, उसके वालदेन का इम्तिहान लेते, क्या बच्चे मरने के बाद फिर भी आपको ईश्वर पे भरोसा है कहने? और ये जानने के लिए ईश्वर के बारे में आप मेरी तकरीर सुनिए, क्या कुरान खुदा का कलाम है, आप वो मेरी DVD देखिए, क्या कुरान खुदा का कलाम है। इंशाअल्लाह अगर आप खुले जहन से ये तकरीर सुनेंगे इंशाअल्लाह आपको यकीन होगा कि खुदा एक है और आखिरी कलाम कुरान मजीद है। इंशाअल्लाह आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, यहाँ कोई गैर मुस्लिम है? यहाँ इंशाअल्लाह वक्त की किल्लत की वजह से आखिरी सवाल देंगे।
जी, मैं एक्चुअली झूठ नहीं बोलना चाहता हूँ। कुछ समय पहले मैंने इस्लाम कबूल किया था, बट मैं उस पर फॉलो नहीं कर पाया। कुछ मजबूरी के कारण हो सकता है मैंने किया हो, कुछ पाने के कारण, बट मैंने इस्लाम को जाना, मैंने नमाज़ पढ़ना चालू किया, मैं हर एक चीज़ जाना जो मुझे आज काफ़ी अच्छी लगती है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि मुस्लिम नहीं हूँ, बट मैं आपसे सबके सामने कलमा पढ़ना चाहता हूँ। भाई साहब ने कहा कि कुछ वक्त पहले उसने इस्लाम कबूल किया था, लेकिन मजबूरी के तहत वो इस्लाम पे पूरे मुकम्मल तरीके से अमल नहीं कर रहा था, कभी नमाज़ पढ़ता था, छोड़ता था। अभी वो चाहता है कि फिर से कलमा पढ़े, लेकिन इस वक्त कलमा पढ़ने के बाद आपकी नियत है कि इंशाल्लाह मैं मुकम्मल तौर से अमल करूँगा। मुकम्मल तौर का मतलब नहीं कि 100% शुरू करे, नियत अगर है शुरू करो नमाज पढ़ने के लिए, एक बार शुरू करो, फिर दो बार, फिर पांच बार, फिर जमात से। जरूर है कि अगर कलमा पढ़े तो 100% पांच बार जमात से टाइम पे। इंशाल्लाह मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला आपको इस चीज के लिए मदद करे। आप मानते कि खुदा एक है? जी जरूर। आप मानते कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? जी। आप मानते कि बुतपरस्ती गलत है? जी। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहराइए। जी जरूर। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ के अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं माशाल्लाह मुसलमान बन चुके। और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह सुबहाना व तआला से कि आपकी मदद करे, आपको हिदायत दे और इंशाअल्लाह आपको इस्लाम पे कायम करे। और दुआ करता हूँ कि आप मुस्लिम बने और मुस्लिम मरे। मुस्लिम मरना बहुत अहम है और अल्लाह दुआ करता हूँ आप और मैं इस्लाम के दीन पे मरे, इस्लाम में पूरे तौर पे दाखिल हो और इस्लाम ही में मरे। मुझे एक और चीज़ पूछनी है आपको, वक्त बहुत कम है, खाली एक चीज़ छोटी सी। मैं एक्चुअली काफ़ी कंपनी में काम कर चुका हूँ और मैंने देखा है कि मुस्लिम्स को दाढ़ी रखने का हक नहीं मिलता है, नमाज़ पढ़ने का वक्त नहीं दिया जाता है, बल्कि हम इंडियन कानून के हिसाब से 8 घंटा हमें बोला गया है काम करने के लिए, हम 12 घंटा करते हैं। जब हम बोलते हैं हमें दाढ़ी रखना है, ये आपका ये रूल नहीं है, आप निकाले जाएंगे, हमें नमाज़ पढ़ना है या नमाज़ पढ़ने आप आते नहीं हैं, ऐसा क्यों? जब गैर मजहबी, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उन्हें दाढ़ी रखने का लंबे बाल रखने का हक दिया जाता है, तो हमारी एक कमेटी क्यों नहीं बनाई जाती है और हम इसे लड़के नहीं लीगली रजिस्टर करके हम अपने दाढ़ी के लिए और नमाज के लिए वक्त लिया जाए। भाई साहब ये पूछ रहे हैं, ये ईद आई थी, ये ईद नहीं, काफ़ी ईद गई, चलो मैंने ईद मनाई। भाई साहब का सवाल है कि हमें हक क्यों नहीं दाढ़ी रखने का, हमें हक क्यों नहीं नमाज पढ़ने का? दिगर मजाहब लोग को लंबे बाल रखने की इजाज़त है, उनका इशारा सिख मजहब की तरफ था, तो हम क्यों नहीं कमेटी बनाते कि हमें भी हक हो? आप अगर ऐसा माहौल पैदा करेंगे, लोग को आजकल दाढ़ी से डर है, तो हम ऐसा माहौल पैदा करेंगे दाढ़ी को चाहने लगे। मेरी एक तकरीर है, इफ़ द लेबल शोज योर इंटेंट वेयर इट, एक तकरीर है जहाँ मैं साबित किया पहले ज़माने में गैर मुसलमान जब टैक्सी में सफ़र करना चाहते थे, वो चाहते थे ऐसी टैक्सी में सफ़र करो जिसके टैक्सी ड्राइवर टोपी पहने दाढ़ी है, क्योंकि उन्हें फ़ख्र था कि मुसलमान ईमानदार थे। इंशाल्लाह ये वक्त आएगा, तो आप ऐसे इदारे से जुड़ो जिसको इस्लाम के बारे में गलतफहमी नहीं है, और ऐसे इदारों को जुड़ो, भले आपको तनख्वाह कम मिलेंगे। हमारे इदारे में फ़र्ज़ है कि हर आदमी को दाढ़ी रखना चाहिए, चाहे डॉक्टर हो चाहे इंजीनियर हो, उसको टोपी पहनना फ़र्ज़ है। इस्लाम में टोपी पहनना फ़र्ज़ नहीं है, ये लेकिन निशानी है। थकने के ऊपर पहनना फ़र्ज़ है, साथ साथ नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है, अगर नमाज नहीं पढ़ेगा तो निकाल लीजिए। तो आप ऐसे इदारे से जुड़ जाइए जो आपको इस्लाम के करीब लेके आएगा, बड़े आपकी तनख्वाह कम मिलेंगी आपको, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा इस दुनिया में और आखिरत में। वाखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं इसी के साथ साथ आज के जलसे के खिताम का ऐलान करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।